أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء سورة الروم مکی سورہ مبارکہ ہے اور یہ تفصیل آ چکی ہے کہ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک تعالی نے مسلمانوں کو غالب کرنے کے دلائل کو ذکر فرمایا کہ بالآخر ان مصائب اور آلام اور پریشانیوں سے گزرنے کے بعد اللہ پاک اسلام کو غلبہ عطا کرے گا اور مسلمانوں کو اللہ تبارک تعالی فوقیت اور طاقت اور کافروں پر اللہ پاک غلبہ عطا کرے گا اس کے دلائل کا بیان چل رہا تھا اور اب ایک مثال ہے اس آیت بینہ میں ضرب لکم مثلا من انفسکم اس رکوع کی پہلی آیت میں ایک مثال اللہ نے ذکر فرمائی کہ مسلمانوں کا جو غلبہ مقصود ہے اہل ایمان کا جو غلبہ مقصود ہے وہ کیوں ہے اس لیے اہل ایمان کا غلبہ مقصود ہے کہ اہل ایمان کے غالب ہونے سے توحید کا غلبہ ہوگا اور کفر اور شرک کی جڑیں کاٹ دی جائیں گی جب مسلمان طاقتور ہو جائیں گے اور انہیں غلبہ نصیب ہوگا تو یہ اپنے عقائد کو اپنی سوچوں کو اپنے معاملات کو اپنی عبادات کو اپنی معاشرت کو دنیا کے اندر یہ رائج کریں گے کیونکہ یہ اللہ کے نائب ہیں اللہ کے خلیفہ ہیں جیسا سورۃ البقرہ کے اندر یہ مضمون آیا کہ اللہ نے زمین میں ایک خلیفہ بنایا ہے خلیفہ کون ہے انسان ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کے احکامات کو اس دھرتی پر عدل و انصاف کے ساتھ نافذ کرے گا اور اس دنیا اور دھرتی سے کفر کا شرک کا صفایا کرے گا اور یہ صفایا اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب ایمان والوں کو غلبہ نصیب ہو تو پھر یہ سب کچھ کریں گے
چنانچہ اللہ پاک نے مسلمانوں کو غلبہ عطا فرمایا، پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مدنی زندگی کے اندر اللہ نے یہ طاقت اور یہ قوت عطا فرمائی تھی کہ سب کفر و شرک جزیرہ عرب سے نکل گیا اور پورے اس عرب کے جزیرہ میں مسلمانوں کی آبادی ہو گئی، اور جو کوئی کافر آباد تھے بھی وہ مسلمانوں کے ماتحت ہو کر رہ رہے تھے۔ اب شرک کی قباحت اور برائی کی ایک مثال ذکر فرمائی، اور مثال بھی بڑی خوبصورت ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ایک مثال تمہیں ذکر کرتا ہوں، اور وہ مثال بھی تمہارے ماحول اور معاشرے کے مطابق ہے، تم اپنے ماحول اور معاشرے میں ذرا غور تو کرو۔ اور مثال یہ ہے کہ اگر ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ تمہارے ماتحت جو کام کرنے والے تمہارے ملازمین ہیں، تمہارے غلام ہیں، تمہارے نوکر چاکر ہیں، کیا تم ایسا چاہتے ہو کہ اپنے نوکروں کو، اپنے ملازموں کو، اپنے غلاموں کو تم اتنا کچھ دے دو، اتنا کچھ دے دو، اتنا دے دو کہ وہ مال میں تمہارے برابر کے شریک ہو جائیں؟ کوئی بھی فیکٹری کا مالک، کوئی بھی کارخانے کا مالک یہ نہیں چاہتا کہ میں اس کو اتنا تصرف یہاں دے دوں کہ یہ میرے ساتھ اس فیکٹری میں اور اس کارخانے میں پارٹنر بن جائے، برابر کا شریک ہو جائے۔ کہا جب تم دنیا میں اپنے معاملات میں کسی کو اس طرح سے شریک نہیں بنا سکتے ہو اور اس کی شراکت تم برداشت نہیں کرتے ہو، تو اللہ تبارک تعالی جس نے سارے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا اور آسمان و زمین میں مخلوقات کو بنایا، خالق بھی وہی ٹھہرا، مالک بھی وہی ٹھہرا، متصرف بھی وہی ٹھہرا، سب کچھ اللہ کا ہے، اللہ نے کسی ایک کو بھی تصرف کا کوئی اختیار نہیں دیا کہ فلاں کو بیٹے کا اختیار دے رہا ہو، فلاں کو بیٹیاں دینے کا اختیار دے رہا ہو، فلاں کو ٹھیک کرنے کا اختیار دے رہا ہو، فلاں کو بیمار کرنے کا اختیار دے رہا ہو، فلاں کو بگڑی بنانے کا اختیار دے رہا ہو، نہیں، اللہ نے یہ کوئی اختیار کسی کو نہیں دیا، یہ خالص اختیار کس کے پاس ہے؟ یہ اللہ کے پاس ہے۔ بات سمجھے؟ تو جس طرح سے تم اپنے ساتھ اپنے غلاموں کو، اپنے ملازموں کو، اپنے ماتحتوں کو شریک نہیں کرتے ہو، اسی طرح سے اللہ بھی کسی کو اپنے ساتھ ایسا شریک نہیں ٹھہراتا۔ اب مثال میں آپ ترجمہ ملاحظہ کیجئے گا، ضرب لکم، ضرب اللہ لکم، لفظ ضرب کا معنی مثال دینا بھی آتا ہے، لفظ ضرب کا معنی چلنا بھی آتا ہے، اور لفظ ضرب کا معنی پٹائی کرنا اور مارنا بھی آتا ہے۔ وآخرون یضربون فی الارض، جب اس کے ساتھ لفظ فی الارض آ جاتا ہے تو پھر یہ آتا ہے چلنے کے معنی میں آتا ہے، اور جب اس کے ساتھ مثلا کا لفظ آتا ہے تو یہ مثال کے معنی میں آتا ہے، اور کبھی کبھی یہ ضرب پٹائی کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ تین اس کے مشہور اور معروف معنی ہیں۔ ضرب لکم، ضرب اللہ لکم، اللہ بیان کرتا ہے تمہارے لیے مثلا ایک مثال، من انفسکم، اس طور پر کہ مثالاً کائناً من انفسکم، وہ مثال تمہارے ہی نفسوں میں سے ہے، تمہارے ہی ماحول کے مطابق ہے، تمہارے ہی حالات کے مطابق ہے، تمہارے اس ماحول اور اس ان حالات کے مطابق وہ مثال ہے۔ کیا مثال ہے؟ هل لکم مما ملکت ایمانکم، بلا تم بتاؤ، هل کیا، لکم تمہارے لیے، مما ملکت ایمانکم من شرکا، هل لکم من شرکا، یہ من شرکا یہ مبتدا مؤخر بن رہا ہے، هل لکم من شرکا، کیا تمہارے شرکا میں سے کوئی بھی تمہارا شریک ہے، مما ملکت ایمانکم، کون سے شرکا میں سے، مما ملکت ایمانکم، جو تمہارے ماتحت ہیں، جو تمہارے غلام ہیں، کیا ان غلاموں میں سے کوئی ایک بھی تمہارا شریک ہے؟ یہ من یہاں پر شدید تاکید معنی پیدا کرنے کے لیے آیا ہے کہ هل لکم من شرکا، کیا تمہارا کوئی ایسا شریک ہے، مما ملکت ایمانکم، کس میں سے، تمہارے ماتحت جو غلام ہیں، خادم ہیں، نوکر چاکر ہیں، کیا کوئی تمہارا ایسا شریک ہے، کس چیز میں، فیما رزقناکم، جو کچھ ہم نے تمہیں مال دیا ہے، جو ہم نے تمہیں اقتدار دیا ہے، رزقناکم، جو ہم نے تمہیں مال دیا ہے اور اقتدار دیا ہے، عزت دی ہے، کیا اس عزت میں تم اپنے ساتھ اپنے ملازم کو،
अपने खादिम को, अपने नौकर को, अपने ग़ुलाम को शरीक करते हो? किस तरह से? फअंतुम फीही सवाउन, कि तुम और वो, तुम्हारे ग़ुलाम और तुम्हारे मातहत उस चीज़ के अंदर बराबर बराबर के शरीक हो जाए। उस फैक्ट्री के अंदर तुम, उस कारखाने में तुम और तुम्हारे मालिक बराबर के शरीक हो जाएं। और इसी तरह से वो इख्तियार जो तुम्हारे पास है अपने माल में तसर्रुफ करने का इख्तियार, अपने कारखाने को चलाने का इख्तियार, अपने घर के अंदर जो तुम्हारा अपना इख्तियार है, क्या इस इख्तियार में तुम्हारे शुरका, तुम्हारे ग़ुलाम, तुम्हारे मुलाजिम तुम्हारे साथ शरीक हैं? तखाफूनहुम कखीफतिकुम, इस तौर पर वो शरीक हों कि तखाफूनहुम, कि तुम अपने उन ग़ुलामों से और अपने मातहतों से और अपने नौकरों से इस तरह से खौफ खाते हों। कखीफतिकुम अनफुसकुम, जैसा कि तुम डरते हो अपने मद्दे मुकाबिल से। अनफुसकुम से मुराद अपना मद्दे मुकाबिल, आज़ाद आदमी। जाहिर सी बात है कि वो आज़ाद आदमी है, वो भी एक कारखाने का मालिक है, आप भी एक कारखाने के मालिक हैं, तो जो इससे आपको ख़तरा है वो ग़ुलाम से तो ख़तरा नहीं है। आपके साथ जो वाक़ियातन पार्टनर का शरीक है उस कारखाने के अंदर, जो बाप की तरफ से आपको मीरास मिल रहा है, उसमें जब आप दो भाई शरीक हैं तो ये तो आपका शरीक है उस कारखाने के अंदर। लेकिन भला बताओ, जो तुम्हारे मातहत काम करने वाला मुलाजिम है, क्या उस मुलाजिम से भी तुम इसी तरह से खौफ खाते हो जैसा कि तुम अपने मद्दे मुकाबिल से खौफ खाते हो? यकीनन नहीं खाते। यकीनन तुम अपने मद्दे मुकाबिल की तरह अपने खादिमों को अपने साथ नहीं ला सकते। तुम्हारा मद्दे मुकाबिल तो हो सकता है, अल्लाह का कोई मद्दे मुकाबिल भी नहीं है। जब अल्लाह का कोई मद्दे मुकाबिल भी नहीं है, उसका कोई शरीक भी नहीं है, तो चे जाए कि अल्लाह तबारक तआला के इख्तियार में, अल्लाह के तसर्रुफ़ में, अल्लाह की मखलूक में, अल्लाह के खालिक होने में कोई अल्लाह के साथ शरीक हो सकता है? यकीनन नहीं हो सकता। तो ये एक ख़ूबसूरत मिसाल के ज़रिए से समझाया, और मिसाल समझा कर फरमाया, कदालिका नुफस्सिलुल आयात, इस तरह से हम खोल खोल कर आयात को बयान करते हैं, लेकिन किसके लिए? लिक़ौमिन याक़िलून, उन लोगों के लिए जो आयात के अंदर अक्ल को इस्तेमाल करते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, तदब्बुर करते हैं। बल तबअल्लज़ीन ग़लमू अहवाअहुम बिग़ैर इल्म, ये लफ्ज़ ये है कि जब सूरत हाल ये है कि अब इस शिर्क का कोई शायबा तक नहीं बचा, कोई शिर्क का शायबा भी नहीं रहा, सब के सब तुम्हारे जो बातिल नज़रियात थे, तुम्हारे ख्यालात थे, वो ख़त्म कर दिए गए, वो सारे बातिल ख्यालात ख़त्म कर दिए। अच्छा, बातिल ख्यालात नज़रियात ख़त्म कर दिए गए तो फिर भी ये क्यों करते हैं शिर्क? उस पर फरमाया, बल इत्तबअल्लज़ीन ग़लमू अहवाअहुम, ये वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, ज़लमों का माना अशरकू, जिन्होंने शिर्क किया, जिन्होंने शिर्क किया, ज़लमू अहवाअहुम, अहवाअहुम मफूले बिही सानी है, मफूले बिही है इत्तबा का, कि जिन लोगों ने शिर्क किया वो पैरवी करते हैं किस चीज़ की? अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं। बग़ैर इल्मिन माना बग़ैर हुज्जत के, बग़ैर दलील के, बग़ैर किसी चीज़ के, किसी वही के दलील के, बग़ैर किसी अक़ली दलील के, बग़ैर इल्म, बग़ैर किसी अक़ली दलील के, बग़ैर किसी नकली दलील के। फ़मन यहदी मन अदल्लल्लाह, तो याद रखिएगा, जो आदमी अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करता है, ख्वाहिशात की पैरवी का नतीजा इस दुनिया में क्या मिलता है? बोलो, ख्वाहिशात की पैरवी का लाजमी नतीजा इस दुनिया में गुमराही है। ख्वाहिशात की पैरवी का नतीजा क्या है? गुमराही। अफ़रअयत मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवा, क्या आपने उस शख्स को देखा जिसने ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया? तो ख्वाहिशात को जब अपना माबूद बना लिया तो उसकी सज़ा इस दुनिया में क्या मिलती है? अदल्लाहुल्लाहु, अल्लाह उसको बहका देता है, उसके इल्म के होते हुए अल्लाह उसके दिल पर मोहर कर देता है, अल्लाह उसके कानों पर मोहर कर देता है, अल्लाह उसकी आंखों के सामने पर्दे डाल देता है। बात समझे भाई? तो ख्वाहिशात की पैरवी की सज़ा क्या हुई? गुमराही।
जब गुमराही इसकी सज़ा हुई तो ख्वाहिशात की पैरवी की वजह से जब गुमराह हुआ तो गुमराही का सबब किसने इख्तियार किया? खुद इख्तियार किया ना, जहर खुद खाई लेकिन मौत अल्लाह ने दी है। मौत की निस्बत अल्लाह की तरफ होती है, जहर इसने खुद खाई है, ठीक है जी। खुदकुशी इसने खुद की है लेकिन मौत की निस्बत किसकी तरफ करते हैं? ये नहीं कहते कि खुदकुशी ने इसको मार दिया, जहर ने मार दिया, निस्बत अल्लाह की तरफ होती है, अल्लाह ने मौत दे दी। इसी तरह से यहाँ पर भी समझिए, लिहाजा वो इश्काल हल हो जाना चाहिए कि जब जहर इसने खुद खाई, गुमराही इसने खुद इख्तियार की, तो फिर गुमराही के नतीजे में जलालत मुतहक्क हो गई, साबित हो गई गुमराही, लेकिन गुमराही की निस्बत अल्लाह की तरफ हो रही है। फमन यहदी मन अदल्ला, जिसको अल्लाह बहकावे उसे कौन हिदायत दे सकता है? फमन यहदी, कौन हिदायत दे सकता है? मन, उस शख्स को, अदल्ला, जिसको अल्लाह बहकावे। अदल्लाहुल्लाह, यहाँ पर ज़मीर जो है ना वो महजूफ है, होगी बात समझे भाई। और चूँकि इसने गुमराही का सबब खुद इख्तियार किया, वमा लहुम मिन नासिरीन, और ऐसों का कोई मददगार नहीं है, ऐसों का कोई मददगार नहीं है इस दुनिया के अंदर, कोई मददगार और मुईन नहीं है। फ़ाक़िम वजहक लिद्दीन हनीफा, अब बात आई, चूँकि इस सूरह मुबारका में गलबे के दलाइल का बयान चल रहा था तो गलबे के उसूल अब जिक्र फरमाए कि गलबा कैसे मिलेगा। उसके लिए एक काम ये करना है, फ़ाकिम वजह कलिद्दीन हनीफा, अपने आमाल में, अपने नज़रियात में, अकायद में, हर शय में इखलास इख्तियार करो। तुम्हारी इबादत सिर्फ़ अल्लाह के लिए हो, समझे भाई, तुम्हारा मुसलमानों के साथ रहन सहन सिर्फ़ अल्लाह के लिए हो। यह है फ़ाकिम, कायम कीजिए, सीधा कर लीजिए वजह का अपने चेहरे को, लिद्दीन हनीफा, उस दीन के लिए, एक दीन के लिए, अल्लाह के लिए, तौहीद के लिए अपने आप को सीधा कर दीजिए। हनीफन, सबसे कट कर एक दीन की तरफ मुतवज्जे हो जाइए। तो इससे मुराद क्या है? इखलास इख्तियार करना। बात समझे भाई, ये जो हम आपको हुक्म दे रहे हैं कि इखलास इख्तियार कीजिए और एक दीन की इत्तबा कीजिए, ये कोई जदीद और नया हुक्म नहीं है, ये तुम इसी फितरत पर पैदा हुए थे, नहीं समझे बात, इसी तौहीद पर तो तुम पैदा हुए थे। हम आपसे ये कह रहे हैं कि जिस तौहीद पर आप पैदा हुए थे ना, उसी तौहीद पर बरकरार रहो। और ये बात मैं अर्ज़ किया करता हूँ माओ बहनों से कि अल्लाह तबारक ताला ने तुम्हारी गोद के अंदर जो मासूम नन्ना बच्चा डाला है ना, वो बच्चा अल्लाह ने शिर्क से, कुफर से, झूठ से, धोखे से पाक पैदा करके तुम्हारी गोद में डाला है। अब तुम्हारी मर्ज़ी कि तुम उसकी पाकी तहारत को बरकरार रखो या उसको शिर्क और गुमराही और कुफर के अंदर मुलव्वस कर दो। इसलिए फरमाया, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अला फितरत इस्लाम, हर बच्चा इस्लामी फितरत पर पैदा होता है। फअबवाहु युहव्विदानिही, उसका माहौल जो है ना, वो माहौल उसको यहूदी बनाता है, माहौल उसको नसरानी बनाता है, माहौल उसे मजूसी बनाता है। माँ बाप उसको यहूदी बना देते हैं, नसरानी बना देते हैं, मजूसी बना देते हैं। ये तो बतौर मिसाल के जिक्र फरमाया कि माँ बाप उसको यहूदी, मजूसी, नसरानी बना देते हैं। ज़रूरी नहीं है यहूदी और मजूसी और नसरानी। जिस बातिल की तरफ वो जाएगा, जिस बुतलान की तरफ वो जाएगा, बातिल नज़रिए की तरफ, बातिल माशरे की तरफ और गलत सोच की तरफ वो जाएगा, उसमें माँ बाप का बदतरीन किरदार होता है। इसलिए कि अल्लाह पाक ने तो तुम्हारी गोद में रखा था, कैसे था ये? पाक था, ये शिर्क से पाक था। बच्चा तो नहीं जानता झूठ झूठ क्या होता है, बच्चा तो नहीं जानता, और बच्चा माहौल से सीखता है। एक मरतबा माँ बुलाती है, इधर आओ बेटा कुछ चीज दूंगी, बच्चा तो आ जाता है, उसे तो नहीं पता कि ये झूठ है, दे रही है नहीं दे रही। और जब आके देखता है कोई शय नहीं मिलती, फिर उसके लाशऊर में यह बात बैठती है कि अच्छा इस दुनिया में ऐसा भी होता है, और अगली बार फिर ये खुद झूठ बोलेगा। झूठ तो यहाँ से इसने सीखा है, घर से सीखा है इसने। खौफ दिलाना बच्चों को, डराना बच्चों को, ये सब फितरत के खिलाफ है। आपने देखा नहीं, छोटा बच्चा होता है वो नहीं डरता, आग भी सामने आए उससे नहीं डरेगा,
सांप इसलिए कि उसकी फितरत में नहीं डर है, ठीक है ना, उसकी फितरत में डर नहीं है, लेकिन अब वो माहौल से फिर डर लेता है लेता है लेता है। अब किस चीज से उसको डराना चाहिए, किस से नहीं डराना चाहिए, उसको अल्लाह ने पाक साफ करके पैदा किया था। अब उसको गुनाह से डराना चाहिए था, वो हमने कभी नहीं डराया, समझे भाई। दुनिया की चीजों से उसको डराना शुरू किया, उसको बुजदिल बना दिया। हया उसकी फितरत में थी, बच्चा हया करता है। आप बच्चे से कहते हैं बेटा सुनाओ, खड़े होगे, नहीं सुनाएगा, क्यों नहीं सुना रहा है, आता है उसको, लेकिन फितरतन हया है। और हया का माना क्या होता है, तर्क कर देना। हया जब होती है ना, आदमी काम छोड़ देता है। बच्चे ने सुनाना छोड़ दिया, किस वजह से, हया की वजह से। अब ये हया तो इसकी फितरत थी, ये सही है, लेकिन इसको सही रुख देना चाहिए था कि क्या तुझे छोड़ना है और क्या तुझे नहीं छोड़ना, इसको सही रुख पर डालना माँ बाप का काम है। तो ये समझने की बात है। इसलिए फरमाया फितरत अल्लाह अल्लज़ी फतरा अन्नास अलैहा, फितरत मंसूब है, इल्ज़मू फितरत अल्लाह, उस फितरत की इत्तिबा करो, या इत्तबिउ फितरत अल्लाह, अल्लाह की फितरत की इत्तिबा करो। और फितरत से मुराद तौहीद है, अल्लज़ी फतरा अन्नास अलैहा, जिस पर अल्लाह ने इंसानों को पैदा किया है। और वो फितरत क्या है, तौहीद है। हर बच्चा तौहीद को लेके पैदा होता है। ला तब्दील लिखल्किल्लाह, अल्लाह की इस खलकत को तब्दील न करो। ला तब्दीला, इसमें तगैर न पैदा करो, ले खल्किल्लाह, कि अल्लाह ने इस बच्चे को तौहीद पर और दीन पर और फितरत पर पैदा किया था, आपने उसकी फितरत को मसख कर दिया, बदल दिया। ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ, फरमाया ये दीन जो है अलकैम, ये मनसूख होने वाला नहीं है। अलमुस्तकीम के माना में है, ये मजबूत क़ियामत तक जारी सारी रहने वाला ये दीन है। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग इस बात को नहीं समझते। वो ये जानते हैं कि उनके लिए अल्लाह के सिवा कोई और माबूद भी है, कोई और खालिक भी है, कोई और मुतसर्रिफ भी है। तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो गलबे का एक उसूल तो आ गया कि अपने आमाल में दीन में इखलास पैदा करो। दूसरा मुनीबीन इलैही, ये दूसरा उसूल गलबे का है, इनाबत इलल्लाह, कूनु मुनीबीन इलैही। ये मुनीबीन मंसूब है, कूनु फिल मुकद्दर की वजह से, माना ये कि अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले हो जाओ। जब तुमसे कोई लगजश हो जाए, गुनाह हो जाए, फौरी अल्लाह की तरफ पलट आयो। तो गलबे का दूसरा उसूल क्या है, इनाबत इलल्लाह। तीसरा उसूल वत्तकूहु, गुनाहों से बचते रहो। गुनाहों से बचना ये गलबे का तीसरा उसूल है। चौथा उसूल वअकीमुस्सला, अम्र मुस्लिह इख्तियार करो, यानी वो अमल जिसमें तुम्हारे बदन की इस्लाह हो और तुम्हारे आमाल की इस्लाह हो। वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, और मुशरिक न बनो, शिर्क करने वाले न बनो। अकीमुस्सला वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, शिर्क से नमाज का हुक्म दिया और कहा कि मुशरिक न बनो, इसलिए कि मुशरिक नमाज छोड़ता था। बात समझो भाई, मुशरिक क्या करते हैं, नमाज छोड़ते। आपने एक हदीस सुनी होगी जिसमें आपने इरशाद फरमाया कि जो आदमी साहिब इस्तेताअत होने के बावजूद भी हज न करे और हज पर न जाए, मुझे कोई परवाह नहीं है, वो यहूदी मरे या नसरानी होकर मरे। तो मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि हज का तर्क कर देना और हज न करना, ये किसकी निशानी है, यहूदियत की निशानी है, नसरानियत की निशानी है। इसलिए कि यहूदी और नसरानी हज नहीं करते थे। और नमाज का तर्क कर देना, ये किसकी निशानी है, ये मुशरिकों की निशानी लगा। बात समझे भाई, नमाज का तर्क कर देना किसकी निशानी है, मुशरिकों की। अपने घर में ज़रा फिक्र कर लो, सोच लो कि घर के अंदर कौन कौन नमाज छोड़ रहा है और मुशरिकों वाले आमाल में कौन कौन मुब्तला है। ये हो गई बात। मिनल्लज़ीन फर्रक़ू दीनहुम वकानू शिया, फरमाया उन लोगों में से न हो जाओ, मुशरिकों में से, अल्लज़ीन फर्रक़ू दीनहुम, जिन्होंने अपने दीन के टुकड़े टुकड़े कर दिए। फर्रक़ू दीनहुम, जिन्होंने अपने दीन के टुकड़े कर दिए। फर्रक़ू दीनहुम वकानू शिया, और कई ग्रोहों के अंदर वो बट गए और वो हो गए ग्रोह।
मशरकों की अलामत क्या समझाई भाई, टुकड़े टुकड़ों में बढ़ जाना, इज्तमाईयत को तोड़ना, इज्तमाईयत को तोड़ना, तफर्रुका पैदा करना, क्या पैदा करना भाई। और मैं अर्ज़ किया करता हूँ भाई, तफर्रुका मज़मूम है, बुरा है, तफर्रुका दीन में भी बुरा है, तफर्रुका सियासत में भी बुरा है, तफर्रुका माशरे में भी बुरा है, तफर्रुका समाज में भी बुरा है, हर जगह पर तफर्रुका बुरा है। बट जाना, सलाहियतों को बखेर देना, कई कई शाखें बन जाना, ये तफर्रुका है और ये हर जगह बुरा है। लेकिन जहाँ पर बात आती है तफर्रुका न करो, तफर्रुका न करो, तो सब की निगाहें हो जाती हैं दीन की तरफ। मौलवी तफर्रुका कर रहे हैं, सियासत में तफर्रुका नहीं नजर आता। चार भाई एक जगह रह रहे थे, सब बट गए, नमाज पर कायम हैं, दीन पर कायम हैं। अरे हमने कौन सा गलत काम किया, हम तो नमाजी हैं। अल्लाह के बंदो, जो तफर्रुका तुमने किया है, आपस में मुंह मोड़ा हुआ है, इख्तिलाफ जो आपस में पैदा कर दिया, ये तफर्रुका तो है। क्या ये तफर्रुका तुम्हारे लिए जायज़ था? वो सोचते ही नहीं है कि ये तफर्रुके की बात हमारे लिए भी है। नहीं, वो तफर्रुका सारा दीन पर थोपते। तो तफर्रुका किसी भी जगह पर है वो बुरा है, मज़मूम है। और इसलिए कि ये मुनाफिकों की निशानी बताई है और ये मुशरिकों की निशानी बताई है। वकानु शिया, और ये क्या थे? ग्रोह थे। शिया का माना क्या होता है? ग्रोह, समझे भाई। अब वो साहब ने साबित किया कि शिया था, कुरान में भी आया शिया, ये है वकानु शिया। तो कुरान में तो शैतान भी आ गया है, कुरान में तो फिरौन भी आया है, कुरान में तो कारून और हामान भी आया है, समझे भाई। तो लफ्ज़ को समझने की ज़रूरत है। शिया तफर्रुका यानी ग्रोह, कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फ़रिहून। बड़ी अजीब बात है, बड़ी अजीब बात है। हर जमात बिमा लदैहिम, जो कुछ उनके पास है उस पर खुश हुए बैठे। यानी जो जमात जिस नज़रिए पर कायम है अपने नज़रिए पर खुश, और खुश होने से मुराद मुतमईन है, हम ठीक कर रहे हैं, और उस पर अपने कायद अपने लीडर की सफाइयाँ देना, इतनी सफाइयाँ, इतनी सफाइयाँ के दूध से धुला हुआ है वो, और सामने वाले का कायद जो है दुनिया जहान की गिरासत है उसके अंदर, और अगर इसने पार्टी चेंज कर दी उधर चला गया तो अब वो जिसके अंदर सारी गिलाजतें थी वो सारा साफ हो गया, और जो दूध से धुला हुआ था वो गलीज और कायनात का बदतरीन इंसान हो गया। ये कौन से मेयार हैं हमारे? ये मेयार पैसे के मेयार हैं, ये मेयार दुनिया के अगराज के मेयार हैं, ये मेयार ज़ाहिरी चीज़ों के मेयार हैं। इसलिए कुरान कहता है कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फ़रिहून, हर पार्टी, हर कौम, हर जमात, हर तंजीम बिमा लदैहिम फ़रिहून, जो कुछ उनके पास है, जिस नज़रिए पर कायम है, जिस सोच पर कायम है, और जिन चीज़ों पर उनकी तंजीम की और पार्टी की जमात की बुनियाद खड़ी है उन पर वो खुश हैं, कहते हैं बस हम ठीक चल रहे हैं। इतराना फरह, इतराना खुश हैं, उस इतरा रहे हैं कि हम ठीक कर रहे हैं। ये नहीं देखते कभी, अपने अवाकिब में गौर नहीं करते कि हमारी पार्टी, हमारा लीडर, हमारा इख्तदार सही भी है कि नहीं है, हैं हकायक को नहीं देखते। तो मैं अर्ज़ किया करता हूँ, असल में इस ज़माने के अंदर हमारे मिजाज और हमारे अंदर से फितरत सलीमा ऐसी मिट चुकी है कि अब हक और बातिल हमारे सामने कुछ नहीं लगता। अब हमारे सामने मोहब्बत और नफ़रत है, बस हमारे सामने मेयार मोहब्बत और नफ़रत है। जिस शख्स से मोहब्बत हो गई उसकी हज़ार बुराइयां भी छुप जाती हैं, और जिससे नफ़रत हो गई उसकी हज़ार खूबियां हों, एक ज़र्रा सी बुराई है वो इतनी हाईलाइट हो जाती है, उसी का चर्चा करना शुरू कर। तो हक व बातिल का कोई मेयार थोड़ा ही है, सही गलत परखने का मेयार है ही नहीं है। आज मेयार किस चीज़ का है? मोहब्बत का है। जिससे दिल लग गया, जिस पर दिल ठुक गया, बस वो सही, चाहे वो जो कुछ कहे वो मानना है इसने। तो भाई इंसान तो एक नज़रिया होता है, मुसलमान तो एक नज़रिए का नाम है, एक सोच का नाम है, और एक एक एक, एक, एक नज़रिया रखने वाले का नाम मुसलमान है। मुसलमान ऐसा नहीं है। हदीस पाक में आता ना कि ये तो
मुसलमान की तो शान ही एक अलग है, मुसलमान की तो शान ही एक अलग है। ये अपने दीन के अंदर ठहराव रखता है, जमाव रखता है, ये हवाओं को नहीं देखता कि जिस तरफ की हवा है, जिस तरफ की हवा का रुख है, ऊंट किस करवट बैठता है, बस ये उधर ही रुख कर लेता है, ये नहीं देखता। मक्का मुकर्रमा का माहौल सख्त से सख्त था ना, हो जाए सारे के खिलाफ चल रहे हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले खड़े, अगर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला के साथ अकेले में खड़े, सारा का सारा माहौल खिलाफ हो रहा है ना। लेकिन हक को जिन लोगों ने समझा वो हक पर डट गए, जाने दे दी, हक से पीछे नहीं आए। मदीना मुनव्वरा के अंदर माहौल इसी किस्म का वहाँ माहौल था। जब मदीना में गए, मक्का में तो एक मुखालफत थी ना, मुशरिकीन से मुखालफत थी, मदीना के अंदर गए दो मुखालफतें सामने आ गई, एक तो मुशरिकीन से और दूसरा मदीना में आबाद यहूद से। तो पहले से भी ज्यादा हालात सख्त हो गए, लेकिन ईमान पर जमने वाले डटने वाले वो डटे रहे। इसी वजह से पता नहीं ये बात आपको याद हो या ना हो, पहले पारे के अंदर सूरतुल बकरा में ये तफसील अर्ज कर की थी, वइदा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास क़ालू अनूमिनू कमा आमन अस्सुफहा। जब उनसे कहा जाता मुनाफिकों से ईमान लाओ कैसा, जैसा कि सहाबा ईमान लाए, तो कहते हैं हम ऐसा ईमान लाए जैसे बेवकूफ़ लोग ईमान लाए। वो क्यों उन्होंने सहाबा को बेवकूफ़ कहा था? क्यों कहा था? मसला ये था कि ये कोई फायदा तो देखते ही नहीं है, और ये मुनाफिक अपने आप को समझदार कहते थे, मुसलमानों के साथ भी गठजोड़ और यहूद के साथ भी गठजोड़, इधर से भी मुनाफे लेना, इधर से भी मुनाफे लेना। और उस मौके पर ये मुनाफिकों ने सहाबा से कहा, ये क्या बात हुई कि भाई देखो ना, सारा मक्का भी आप लोग छोड़ के आ गए हो, वहां से भी लड़के आ गए, और यहां भी आकर अगर उसी तरह से लड़ाई शुरू कर दोगे तो ये कौन सी अकलमंदी है? तो कुरान ने कहा अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यालमून। खूब समझ लो, बेवकूफ लोग यही हैं जो सहाबा को बेवकूफ कहते हैं। وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ। बात ये आई कि ऊपर कहा था ना मुनीबीना, अल्लाह की तरफ क्या करो, इनाबत करो, रुजू किसकी तरफ होनी चाहिए, अल्लाह की तरफ। तो कहा ठीक है, नहीं करते हो इनाबत, जब मुश्किल आती है तो फिर तो करते ही हो ना, नहीं समझे? बारहा कहा जाता रहा, अरे बरा नमाज पढ़ ले भाई, अजी जी नमाज पढ़ ले, नहीं जी मुझे बस वक्त ही नहीं है, वक्त ही नहीं है। जब पढ़ी ना मुसीबत तो फिर नमाज फ़र्ज़ किया, फिर तो तहज्जुद में भी आ गया, है कि नहीं? अब इनाबत तो हो रही है ना, समझे भाई? अब इनाबत हो रही है। कहा जाता है खर्च करो अल्लाह की राह में माल, नहीं खर्च करता, और जब मुसीबत आई तो मन्नतें मानना शुरू कर देता है। अगर रोज़ाना खर्च करता रहता करता रहता करता रहता तो इससे खुलासी मिल जाती। अब हदीस में आता ना, अल्लाह पाक बखील से भी कभी कभी यूँ माल निकलवाता है, नहीं खर्च करता, नहीं खर्च करता, मुसीबत आती है फिर मन्नत मानता है, ये काम हो गया ना फिर मैं ये करूँगा। वो काम हो जाने के बाद फिर भी जालिम, फिर उसके बाद मसला पूछता है, मौलवी साहब यूँ कहा था, कोई ज़रूरी है या कोई गुंजाइश है? हाँ वही गुंजाइश फिर ढूंढता है। وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ। और फरमाया जब इंसानों को पहुँचता है, الناس इंसानों को पहुँचता है ضرٌّ कोई ज़रर कोई तकलीफ़, इस ज़रर से मुराद कोई ज़रर عظیم बड़ा ज़रर पहुँचता है, तनवीन तज़ीम के लिए है, तो क्या करते हैं? फिर तो फितरत की तरफ आ ही जाते हैं ना। फितरत क्या थी कि खालिस अल्लाह को पुकारना, दाउ रब्बहुम, अब अपने रब ही को पुकारते हैं, मुनीबीना इलैही, और उसी ही की तरफ क्या करते हैं, इनाबत और रुजू करते हैं। सुम्मा इदा अदाकहुम मिनहु रहमा, फिर जब अल्लाह तबारक तआला इनको, सुम्मा फिर इदा जब अजाका चखाता है अल्लाह पाक हम उनको, मिनहु रहमतन हैं अपनी जानिब से कोई रहमत चखा देता है, माना यह है कि उस तकलीफ के बाद अल्लाह रहमत ले आता है, बीमारी के बाद अल्लाह शिफा दे देता है, माली तंगी के बाद अल्लाह वसाते अता कर देता है, तो फिर क्या करते हैं, इदा फरीकुम मिनहुम बिरब्बिहिम युशरिकून, फिर उनमें से कुछ ऐसे हैं जो अपने रब के साथ क्या करने लगते हैं, शरीक करने लगते हैं। अब शरीक करने लगते हैं, मैं यहां अर्ज किया करता हूं, यहां शिर्क होता है अपनी जात को अल्लाह के साथ शरीक ठहराते,
ये मेरी मेहनत है, मैंने यूं किया, मैंने ऐसा किया, ये निजात मिली, या मेरे पास पैसा था, उस पैसे से मैं इस मुसीबत से निकला, पैसे को अल्लाह का शरीक ठहराया, ये आज कल भी शिर्क है, इस शिर्क में मुब्तला है दुनिया। लियकफुरु बिमा आतैनाहुम, लाम आकिबत के लिए, लियकफुरु बिमा आतैनाहुम, तो इसका तर्जमा हम करेंगे अंजाम ये होता है, लियकफुरु अंजाम ये होता है कि कुफर कर दें, बिमा आतैनाहुम जो कुछ हमने दिया, इस कुफर से मुराद नाशुक्री है, जो कुछ हमने दिया उसकी नाशुक्री कर बैठते हैं। तो ठीक है भाई करो, फतमत्तउ अपनी चीज़ से जो हमने आपको दी है उससे फ़ायदा उठा लो, चंद दिन फ़ायदा उठा लो, फसौफ़ तअलमून अन करीब अंजाम को जान लोगे, अम अनज़लना अलैहिम सुल्तानन फहुवा यतकल्लमु बिमा कानू बिही युश्रिकून, भला ये तो बताओ क्या जो ये शिर्क करते हैं क्या इस शिर्क पर इनके पास कोई दलील है? जब मुसीबत दूर होती है अपने आप को अल्लाह का शरीक बना लेते हैं, अपने माल को अल्लाह का शरीक ठहराते हैं, भला बताओ इस शिर्क पर कौन सी दलील है? अम अनज़लना हैं, बल अनज़लना, अम बमाना हल्के है, हल अनज़लना, क्या हमने उतारी है अलैहिम उनके ऊपर सुल्तानन किसी किस्म की कोई किताब कोई दलील, फहुवा यतकल्लम कि वो दलील क्या करती हो, वो बात करती हो, बिमा कानू बिही युश्रिकून, हाँ बिमा कानू है, ये मा मस्दरिया है, तो फरमाया कि वो दलील जो हमने इनको दी है वो बताती हो, अला शिर्किहिम बिशिर्किहिम, या उनके शिर्क को वो दलील बताती हो, कोई ऐसी दलील है जो उनके जवाब की बात करती हो, कोई हमने किताब उतारी हो, कोई सहीफ़ा उतारा हो, किसी नबी का कौल हो, नहीं है। وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا, बात ये थी ना कि तकलीफ़ के बाद जब हम रहमत चखाते हैं तो ये क्या करना लगता है, ये इतराने लगता है। إِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً, जब फरमाया कि हमने इनको इस इंसान को रहमत दी, فَرِحُوا بِهَا, तो अकड़ने लगता है, शिरकिया बातें करने लगता है। وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, उसके बाद अगर फिर से इसको मुसीबत आम पड़ती है, بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ أَي بِسَبَبِ مَا عَمِلَتْ أَيْدِيهِمْ, जो उसके आमाल हाथों ने काम किया है, यानी आमाल आगे भेजे हैं, इदा हुम यकनतून, तो फिर से ये मायूस होने लगता है, किससे मायूस होने लगता है, इदा हुम यकनतून मिनल असनाम, अब बुतों से मायूस हो जाता है, मिनल शुरका, मायूस हो जाता है, किससे, शुरका से, अब सबसे मायूस हो गया, फिर वापस भागता है अल्लाह की तरफ। बात समझे भाई, अवलम यरव अन्नल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशा व यक़दिर, गलबे की दलील, क्या नहीं देखते हो कि अल्लाह तबारक तआला जिसके लिए चाहता है यबसुतु फैला देता है, अर-रिज़्क़ किसको, रिज़्क़ को, या रिज़्क़ से मुराद खैर है, मुराद सिर्फ माल पैसा ही नहीं है, हर खैर, जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ फैला देता है, लिमन यशा जिसके लिए चाहता है, व यक़दिर और जिसके लिए चाहता है क्या करता है, तंग कर देता है, यकदिर तंग कर देता है, माना यह है कि जो अल्लाह इस तंगी और वसअत पर कुदरत रखता है वो तुम्हें इस तंगी से निकाल कर वसअत देगा, तुम्हें गालिब करेगा इस सरजमीन पर। इन फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इसमें कई निशानियां हैं ईमान वालों के लिए। فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ ذَلِكَ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ, अल्लाह तबारक ताला ने जो नियामतें तुम्हें अता की हुई है ना, उन नियामतों को अल्लाह की राह में खर्च करो, उस खर्च करने से तुम आखिरत के अजाब से बच जाओगे। जब बात ये आ गई कि कब्ज़ और बस्त दोनों अल्लाह के हाथ में, माल का कब्ज़ करना तंग करना और माल का फैलाना, ये दोनों के दोनों क्या हैं, अल्लाह की कुदरत में है, लिहाजा जो अल्लाह ने दिया है उसको खर्च करो। फ़ाति दल क़ुरबा, इससे भी गलबा हासिल होगा, ये गलबे की यूँ समझिए कि उसूल बताए ना, पीछे पहला उसूल क्या था, फ़ाकिम इखलास पैदा करना, दूसरा इनाबत था, तीसरा वत्तकूह था, चौथा अकीमुस्सला था, ठीक है जी, हाँ अकीमुस्सला, पांचवां वला तकूनु मिनल मुश्रिकीन, अब आ गया छठा उसूल, फ़ातिदल क़ुरबा, अल्लाह तुम्हें गालिब करेगा अपने माहौल के अंदर, अपनी सोसाइटी में इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा करो और माल का बैलेंस बराबर रखो, माली एतबार से सबको बराबर करने की कोशिश करो।
देखो अच्छी तरह से ज़हन नशीन फरमाइए, इस्लाम जो माशी निज़ाम पेश करता है ना, उस माशी निज़ाम के अंदर ये बात है कि तो ना तो ये इंसान कमाई में आज़ाद, ना ये खर्च में आज़ाद। कुछ आज़ादी कुछ पाबंदी, कमाई में भी और ख़र्च में भी कुछ आज़ादी कुछ पाबंदी, ठीक है जी। ना तो मिनकुल्लिल वजूह ये आज़ाद है कमाने में, और ना ख़र्च करने में मिनकुल्लिल वजूह आज़ाद है, बल्कि ये कमाने में भी पाबंद है और ख़र्च करने में भी क्या है, पाबंद है। ठीक है, कमाने में क्या पाबंदी है भाई, ठीक है कमाओ हैं, लेकिन हलाल माल कमाओ, हराम की तरफ न जाओ। नंबर दो, जुल्म और ज़्यादती के साथ मत कमाओ। नंबर तीन, खयानत और बददियानती के साथ मत कमाओ। ये पाबंदियाँ कमाने में लगा दी, और ख़र्च करने में पाबंदियाँ क्या हैं, खर्च मईशत का मसला आधा हल हो जाए अगर हमारा खर्च दुरुस्त हो जाए। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल इख्तिसाद फिल नफका निस्फुल मईशा, के खर्च करने के अंदर एतदार रखना ये क्या है, निस्फ़े मईशत है, आधी मईशत इससे आपकी हल हो जाएगी। बात समझे भाई, अब आप यूँ समझिए खर्च जहाँ हम करते हैं कैसे होता है। नंबर एक, खर्च करने का जहाँ सामने मसरफ आए, आप ये देखना है कि वो मसरफ जायज़ है या नाजायज़। अगर वो मसरफ नाजायज़ है तो वहाँ हमने खर्च नहीं करना। तो नाजायज़ जगहों पर खर्च करने से माल को बचाएंगे तो माल का एक हिस्सा महफूज हो जाएगा, है कि नहीं। हर आदमी अपने माल में से 10% हराम और गुनाहों में लगाता था, लेकिन अब इस्लामी कानून उसको समझ में आ गया तो उसने हराम जगह पर माल लगाना छोड़ दिया, तो आमदनी का 10% क्या हुआ, बच गया ना। कहाँ लगाता था, वो जाके नाच गाने में लगाता है, शादी मौके पर तबाह कर देता है माल, गुनाहों के कामों में सर्फ करता है। ये पहला मसरफ है, अगर मसरफ नाजायज है हराम है नहीं खर्च करेगी, समझे बात। दूसरी बात, माए बहने बहुत तवज्जो से सुने मेरी बात। दूसरी बात ये है कि एक मसरफ सामने आया वो है लगवियात, लग्व है ना, वहां खर्च करने से दीन का फायदा न दुनिया का फायदा, कोई फायदा नहीं, न दीन का फ़ायदा न दुनिया का फ़ायदा। तो ईमानदार आदमी की निशानी बताई है, वल्लदीनहुम अनिल लग्व मुअरिज़ून, वो लग्व से अपने आप को क्या करता है, बचाता है। लिहाजा लग्व जगह पर पैसा न बहाए, तो हर महीने की आमदनी का 10% हिस्सा लगवियात पर लगता था, अब ये हुक्म सुनने के बाद लगवियात से पैसा बचा लिया तो 10% मज़ीद बच गया। बात समझे भाई। नंबर तीन, इंसान खर्च करता है, मसरफ तीसरा है, अपनी ज़रूरियात पर। किस पर, ज़रूरियात पर। जब ज़रूरत पर पैसा खर्च करेगा तो ज़रूरत पर भी पैसा खर्च करे, किस तरह से, एतदाल के साथ खर्च करे। किस तरह से खर्च करे, एतदाल। घर में रोटी ज़रूरत है, ठीक है, अब वो रोटी ज़रूरत है तो एतदाल ये है कि जितने खाने की घर में ज़रूरत है इतना ही पके, ये है एतदाल। हाँ समझे भाई। लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा बन गया, बाहर देने अड़ोस पड़ोस में देने का जज्बा भी नहीं है, रात देर से खाना खाया, 1 बजे खाना खाया, काफ़ी वाफिर बचा हुआ था, फ्रिज में भी जगह नहीं थी कि सुबह मासी के लिए रख दें, कुछ ना कुछ रख दिया गया, कुछ बाहर हो गया, जो बाहर था वो हो गया ज़ाया। बात समझ, समझे। तो ज़रूरत की जगह पर भी बेएतदाली की तो जिससे 10% पैसा और तबाह हो गया, अगर ज़रूरत की जगह पर बेएतदाली से हम बच जाएं तो 10% पैसा वहाँ से भी बच सकता है। अब इसकी एक मिसाल अर्ज़ करता हूँ, बहुत तवज्जो से सुनिए। सैयदना अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास उनकी अहलिया हाजिर हुई, कहा कि कुछ अच्छा खाने को जी चाहता है, घर में कुछ अच्छा बनाने को, और आज कुछ अच्छी डिश बनाने को जी चाहता है, मीठे की डिश मसाल के तौर पर। फरमाया, मेरे पास तो गुंजाइश नहीं है, मेरे पास गुंजाइश नहीं, मैं कहाँ से करूँ। हमारे जैसा आदमी होता तो क्या करता, उधार पकड़ता,
किसी हराम में हाथ डालता, हराम में नहीं डालता तो क्या करता, हार पकड़ता। बड़े प्यार से समझा दिया तो बीवी ने क्या किया, हर रोज़ाना का जो खर्चा घर का था उस खर्चे से थोड़ा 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 बचाना शुरू किया। करते करते एक माह में इतने पैसे जमा हो गए कि आज घर में अच्छी डिश बन सकती है। वो जनाब घर में अच्छा खाना बना के और मीठे की चीज़ बना के खिदमत में पेश कर दी। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने इस्तफ़सार फरमा रहे, ये कहाँ से आया? कहा घर में बनाया। घर में बनाने के लिए इतने पैसे नहीं थे, कैसे बन गया? कहा मैंने आपसे कहा था, आपने फरमाया गुंजाइश नहीं है, तो मैं हर महीने की आमदनी से थोड़ा थोड़ा, हर दिन की आमदनी से थोड़ा थोड़ा बचाती रही और एक महीने में मेरे पास इतने पैसे हो गए कि ये खाना बन गया। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने उसे शाबाश नहीं दी और उधर जनाब बैतुल माल के खजानची से ये कहा कि ये जो रकम है ना, इतनी इतनी हमारी बैतुल माल से कम कर दो, ये हमारी ज़रूरत से ज़्यादा पैसा है, इससे कम पर भी गुजारा हो सकता है, ये हमारी ज़रूरत से क्या है, ज़्यादा पैसा। आज कोई माँ बहन ऐसा कर सकती है? हाँ। तो वो अगर ऐसा कोई शोहर कर ले तो फिर घर में पता ही उसकी क्या खैर होगी, क्या हाल होगा बेचारे का। तो ज़रूरत में एतदाल के साथ खर्च करो। तो ज़रूरत में एतदाल के साथ जब आप खर्च करेंगे तो आप यूँ समझ लीजिएगा कि आपका बहुत सारा पैसा यहाँ से बच जाएगा, ठीक है। और चौथी चीज़ है ख्वाहिशात। जी में चाह रहा है कि अच्छा खाएं, हर आदमी को चाहता है अच्छा खाने को, अच्छा पहनने को। जो ख्वाहिश उठी है आपकी, आपके बच्चों की, जायज़ है, नाजायज़ नहीं है ख्वाहिश। आप देखें, अगर ख्वाहिश जायज़ है, अगर नाजायज़ है तो नहीं पूरी करनी हमें। उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए हराम का इरतकाब हो रहा है, नहीं पूरी करनी। लेकिन अगर ख्वाहिश जायज़ है तो फिर क्या करेंगे, फिर हम गुंजाइश देखेंगे। अगर गुंजाइश है उस जायज़ ख्वाहिश को पूरा करने की तो बीवी बच्चों की जायज़ ख्वाहिश को पूरा करेंगे, और अगर नहीं है तो उनको सब्र की तलकीन करेंगे। क्या करेंगे? ये हमने तरबियत करनी है उनकी। और अगर सब्र की तलकीन नहीं करेंगे, आज आपने उसकी जायज़ ख्वाहिश पूरी की है, कल फिर वो ख्वाहिश करेगी, वो पूरी कर दी, परसों फिर ख्वाहिश करेगी। तो ये तो ख्वाहिशात का पुजारी बना दिया आपने इसको। ये माँ बाप ही तो ख्वाहिशात का पुजारी बनाते हैं। आज भी खाना बाहर से आया जी, कल भी खाना बाहर से आया जी, परसों भी खाना बाहर से आया, ये क्या है, ये ख्वाहिशात की पूजा हो रही है। तो ये बच्चे आप क्या कहेंगे, ये अल्लाह के फरमाबरदार बनेंगे फिर? ये आपके मुतीअ और फरमाबरदार बनेंगे? जायज़ ख्वाहिश हो तो पूरी कर लो, लेकिन वो भी कभी कभी पूरी कर लो, हमेशा ना पूरी करो। कभी कभी रोक दो उस उठने वाले ख्वाहिश के कदम को, रोकोगे नहीं तो ये आगे बढ़ता चला जाएगा। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की कितनी खूबसूरत मिसाल है। एक मरतबा बाजार में चलते चलते फल देखे, ख्याल आया फल खरीद लूँ, ख्वाहिश पैदा हुई। ये ख्वाहिश जायज़ है, मना तो नहीं है, हराम तो नहीं था, लेकिन गुंजाइश नहीं थी इधर। जब गुंजाइश नहीं थी तो फिर अंदर से आवाज़, नफ्स ने ये आवाज़ दी कि नहीं, किसी से कर्ज दे लेना चाहिए, उधार कर लेना चाहिए किसी से। फिर अगले लम्हे अपने ज़मीर को समझाया, जब बात उधार की ही है तो किसी और के सामने अपने आप को जलील करने की क्यों ज़रूरत पेश आए? किसी के सामने क्यों जलील करूं, तेरे ही सामने जलील हो जाता हूं ना, आज तुझे नहीं खिलाऊंगा, तुझसे ही उधार कर लेता हूं, फिर जब गुंजाइश ही खिला दूं। यूँ ज़िंदगी गुजरती है। तो मुझे बताओ, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल इख्तिसाद फिन नफका निसफुल मईशा। नफ़े में, खर्च में एतदाल करना क्या है, आधी मईशत इससे हल हो जाती है। तो 10% 10% हर जगह से आप बचाएंगे तो कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगी बात समझे भाई। अब शादी का मौका आया है तो हमें खर्च करना है, हमें तो मेयार कायम करना है कि जनाब फलां साहब के बेटे की शादी है, साहब फलां की बेटी की शादी है, पता तो चले कि शादी है। अरे अल्लाह के बंदो, उस एक शादियों से 6 शादियां हो सकती थी, ये क्यों ऐसा किया आपने? ये अल्लाह के यहाँ पूछनी होगी, ठीक है ना। एक एक सूट इतना इतना महंगा के लाखों के हिसाब से एक एक जोड़ा कपड़े का वो खरीद के ला रही है, और वो भी सिर्फ एक दिन के लिए।
वो भी सिर्फ दो दिन के लिए, ये जुल्म नहीं है तो क्या है? अल्लाह अकबर। इसलिए सुनिएगा, फ़ातिद अल-क़ुरबा हक़्क़हु वल-मिस्कीन वबन-अस-सबील, फरमाया क़राबत दारों को उनको उनका हक दो, वल-मिस्कीन और मसाकीन को भी उसका हक दो, वबन-अस-सबील और मुसाफिर को भी उसका हक दो। फ़ातिद अल-क़ुरबा क़राबत दारों को उसका हक दो। तो क़राबत दारों का हक क्या है भाई? अरे भाई, क़राबत दारों का हक सिर्फ पैसा देना नहीं है, क़राबत दारों के साथ गमखारी करना ये हक है। आपका भाई है, आपकी बहन है, आपके चचा हैं, अजीज़ हैं, मामू हैं, अल्लाह ने माल के एतबार से अच्छा रखा हुआ है, कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन माल के एतबार से ज़रूरत नहीं है तो अब भी आपके ज़िम्मे है उनका हक अदा करना, गाहे बगाए खैर खरीत पूछना ये उनका हक है, गाहे बगाए उनके घर में चले जाना ये उनका हक है, ये हक है, ये हक पूरा करो। वल मिस्कीन, और अगर मिस्कीन है तो उसका हक अदा करो, ये माल माली हक है। वबन सबील, मुसाफिर रास्ते में चलता फिरता अगर मुसाफिर तुम्हारे घर में आ गया तो क्या कर लो? उसके घर में बैठा के खाना खिला दो, घर में बैठा के खाना खिला दो, घर से पूछ कर, ठीक है? अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद। घर में बैठा के खाना खिला दो, सवाब की बात है, अजर की बात है, मुसीबतें घर से निकलेंगी, मेहमान तुम्हारे घर में खाना खाएगा तो मुसीबतें निकलेंगी। घर में खाना तैयार है, बना हुआ है, अब मज़े की बात है ना कि पांच अफराद का खाना बना हुआ है, अचानक में एक आ गया, टपक के आ गया, तो अब क्या है? इसको भी खिला दो भाई, इसको भी खिला दो, कोई बात नहीं है, कोई गम की बात नहीं है, ठीक है जी। ذلك خير للذين يريدون وجه الله, फरमाए ये बड़ा बेहतर काम है उन लोगों के लिए, الذين يريدون وجه الله, जो अल्लाह की रज़ा चाहते हैं, وأولئك هم المفلحون, और यही लोग क्या हैं? कामयाब हैं, हैं यही लोग कामयाब हैं। وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله, ये रिबा, रिबा कहते हैं सूद को, वमा आतई तुम, और जो तुम दूसरे लोगों को देते हो अपने माल में से, मेर रिबन सूद का कोई हिस्सा, ठीक है, लियर बुआ फी अमवाल इन नासे, इसलिए तुम देते हो ताकि वो शामिल होकर लोगों के माल में वो बढ़ जाए, फला यरबो इंदल्ला, सुन लो अल्लाह के यहाँ ये नहीं बढ़ता, यानी अल्लाह के यहाँ इसमें कोई बरकत नहीं होती। इससे मुराद ये है कि आप किसी को माल तो देते हो, आज आप नवाज रहे हो, लेकिन तुम्हारी नीयत ये है कि कल ये मुझे भी देगा। ये शादियों में लिफाफे देते हो ना, क्या नीयत होती है? हाँ, लौट के आएगा, लिखा हुआ होता है, समझे भाई, लिखा हुआ होता है लिफाफे के ऊपर, नाम दर्ज होता है, और जब आपने भी अपने पास लिख लिया फलां साहब ने आज इतना दिया है हमें, 1000 रुपया दिए हैं, और जब उसके यहाँ शादी होगी तो आप 1500 देंगे, तो ये इसको कुरान क्या कह रहा है? ये रिबा। क्यों ऐसा करते हैं? ज़रूरत इस बात की होती है, किसी शख्स के घर में मुसीबत आ गई है, परेशानी आ गई है, अब तावन करो ना छुपके से, बीमारी आ गई है, अस्पताल में दाखिल हो गया, आप देख रहे हैं उसकी गाड़ी भी बिक गई है, उसकी जायदाद भी बिक गई है, दुकान भी सेल हो गई है, अब तावन करो ना, अब लिफाफा क्यों नहीं जा रहा उसके पास, अब चुपके से लिफाफा क्यों नहीं जा रहा? ये है चीज, इस वक्त जरूरत है उसकी, उसकी मदद करने की, कि इस वक्त उसके हालात खराब हो गए, इस वक्त उसकी मदद करो, और चुपके से मदद करो, और ऐसी मदद करो कि पता ही ना चले। इस वक्त देना आपका दो तरह का है, एक आपका देना सदका है, एक आपका देना हदिया है। अगर आप हदिया देते हैं तब भी सवाब, सदका देते हैं तब भी सवाब, इसलिए कि वो मोहताज हो गया है। सदका देते हो छुप के दो ताकि पता ही न चले, और हदिया देते हो तो फिर सामने आके दो उसको, फिर क्या दो? सामने आके हदिया दे रहे हो ना, तो हदिया छुपाने की क्या जरूरत है? बात समझे भाई, हदिया छुपाने की क्या जरूरत है? तो हदिया से मोहब्बत बढ़ती है, हदिये से मोहब्बत बढ़ती है, हदिये का मकसूद सिर्फ मोहब्बत बढ़ाना मकसद होता है, और सदक़े का मकसद सवाब हासिल करना होता है। दोनों के मकासद अलग अलग हैं, ये समझने की ज़रूरत है। हदिये को सदक़े के साथ खलत मलत न किया करो,
वमा आतई तुम रिबल्ली अरब वफियम वाली नास, और फरमाया कि जो तुम देते हो माल में से कोई हिस्सा है बढ़ोतरी करने के लिए, लिया अरब वफियम वाली नास, ताकि लोगों के मालों में बढ़ जाए, फला अरब इंदल्लाह, तो याद रखना अल्लाह के यहाँ नहीं बढ़ता यानी मुबारक नहीं होता। वमा आतई तुम इन ज़कात इन तुरी धुन वजह, और जो तुम लोग अता करते हो ज़कात, यहाँ ज़कात से मुराद माली ज़कात जो तुम देते हो, सदका खैरात सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए, यानी यहाँ ज़कात का मतलब पाकी इख्तियार करना, माल की पाकी के लिए देते हो, दिली पाकी के लिए देते हो कि ये खर्च करके मेरे दिल से कीना और बुग्ज और माल की मोहब्बत जो है ना ये निकले। नहीं समझे, जिस आदमी के साथ आपका मिजाज नहीं मिलता वहाँ आप खर्च कर रहे हो अपना कीमती असासा माल दे रहे हो अल्लाह की रजा के लिए ना। अब ये है कि क्या है, इस आदमी से मिजाज तो नहीं मिलता, इसने बड़ा मुझे सताया है लेकिन इस वक्त ये मुश्किल में है, चलो दे दो। जब आपने दे दिया जहाँ आपका माल लगा, कुछ नफरत कम हो जाएगी। एक और हदिया भेजोगे उसके दिल में तो कम होगी ही होगी, तुम्हारे दिल में भी रहम आ जाएगा। बात समझे भाई? हाँ। फ़ौलाइक मुज़ईफ़ून, अल्लाह पाक ऐसों को दुगना करके देगा। अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़कुम सुम्मा रज़क़कुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, ये भी गलबे की दलील है। अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हें पैदा किया, सुम्मा रज़क़कुम फिर तुम्हें खिलाता है, सुम्मा युमीतुकुम फिर तुम्हें मौत देगा, सुम्मा युहयीकुम फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा। जो इन अतवार में बदलता है इंसान को, आदम से वजूद बख्शा, वजूद से फिर मौत और फिर मौत से फिर ज़िंदगी दी, वो अल्लाह क़ादिर मुतलक़ है कि तुम्हें दोबारा गलबा अता करेगा। हल मिन शुरकाइकुम मन यफ़अलु मिन ज़ालिकुम मिन शय, भला ये बताओ ये जितने काम हैं, खल्क पैदा करना, रिज़्क अता करना, मौत देना और अहया करना जिंदा करना, इन चार कामों में क्या कोई शुरका है अल्लाह का? हल मिन शुरकाइकुम, क्या तुम्हारे शरीक जिनको तुम अल्लाह का शरीक ठहराते हो कोई है ऐसा? मन यफ़अलु, कोई ऐसा है जो ये काम करे? मिन ज़ालिकुम, इन कामों में से, मिन शय, कुछ भी इन चार कामों में से कोई और करने वाला है? नहीं है। तो फिर समझो सुबहानह, अल्लाह पाक पाक है किस चीज़ से? शिर्क से। व तआला बुलंदो बाला है, अम्मा युशरिकून, जो अल्लाह के साथ ये शरीक ठहराते हैं, खल्क में, रिज्क में और इमातत में, इह्या में अल्लाह अकेला है। ज़हर अल-फसाद फिल बर्री वल बहरी मा कसबत अयदी नास, अब वो शिर्क जो दुनिया में करता है, गुनाह में मुबतला रहता है, उसकी सज़ा। ज़हर अल-फसाद फिल बर्री वल बहर, फसाद ज़ाहिर होता है फिल बर्री, खुश्कियों के अंदर, वल बहर और समंदरों के अंदर जो फसाद ज़ाहिर होता है, बिमा कसबत अयदी नास, किस वजह से? बेसबब अमाल इंसान, इंसानों के अमाल की वजह से ये फसाद ज़ाहिर होता है। समझे भाई? खुश्कियों से मुराद इस धरती पर, ज़मीन पर, और समंदरों से मुराद वाक़ियतन समंदर, जो समंदरों में जलजले बरपा होते हैं, और इसी तरह से सैलाब की सूरतें जो पैदा हो जाती हैं, तूफ़ानों की सूरतें जो पैदा हो जाती हैं, ये क्या हैं? नागहानी आफतें जो पैदा हो जाती हैं, जलजले बरपा हो जाते हैं, ये सब के सब फसादात, खुश्की और तरीके किसका नतीजा होते हैं? आमाल का नतीजा। यहाँ बात समझने की है, बड़े गौर से मेरी बात सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है? समझने की कोशिश कीजिएगा। इस दुनिया के अंदर जो मसाइब व आलाम और परेशानियाँ आती हैं, वो इज्तमाही तौर पर जब अल्लाह पाक की नाफरमानी होती है तो फिर अल्लाह तबारक तआला इज्तमाही तौर पर हालात ऐसे पैदा करता है। हुक्मरानों का सख्त रवैया, बदतरीन रवैया, महंगाई का बढ़ जाना, ये सब के सब अजाब की शक्लें होती हैं, ये अजाब की शक्लें। अब ये ज़रूरी नहीं है कि हर शख्स के लिए अजाब की शक्ल हो, नहीं, कुछ लोगों के लिए अजाब की शक्ल होती है, कुछ लोगों के लिए दर्जात की बुलंदी का जरिया बन जाता है। समझे? जो नेकोकार होते हैं इन हालात में अगर सब्र करते हैं, इस्तेकामत इख्तियार करते हैं, तो अल्लाह तबारक ताला उनको दर्जात बुलंद कर देता है। जिलजिला आया, उस जिलजिले में बद भी मारेंगे, नेक भी मारेंगे, नेकोकारों का दर्जा बुलंद होगा और बद लोगों को सज़ा होगी। अब ये देखना है कि हालात जब इस किस्म के हों, इनफरादी तौर पर या इज्तमाही तौर पर अगर हालात इस किस्म के आ जाएं, आप देखें कि इन हालात के अंदर अगर आपका रुजू अल्लाह की तरफ बढ़ रहा है तो ये निशानी है कि ये हालात बायस रहमत हैं, दर्जात की बुलंदी का ज़रिया है। और अगर इन हालात में आपका अल्लाह से ताल्लुक़ और कट रहा है, पीछे हट रहे हैं और नाफरमानी, नमाजें भी तर्क हो गई हैं, तो ये इस बात की निशानी है कि ये हालात ये अजाब का ज़रिया है।
बात समझे भाई, बस ये पहचान बताई है। बाकी इस जहान में ये बहुत अहम बात कहने लगा हूं, याद रखिएगा, जिस आदमी पर कोई मुसीबत देखो तो तुम तज्जिया कर लो कि ये इसके किसी गुनाहों और करतूत की सजा है, ये फैसला आप ना करो, ये फैसले आप ना करो, ये उनके दर्जात की बुलंदी भी हो सकती है। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी तो हालात आए, मशक्क़तें आई हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक भी तो ओहद में टूटे हैं। तज़िया यहाँ कायम न करें कि जनाब ये इनके किसी अमल का नतीजा है, नहीं, समझे भाई। तो जब भी कोई हाल पैदा हो जाए वो लाजमी नहीं है कि वो अमल का नतीजा है, अमल का नतीजा है, जब भी हाल पैदा हो वो अमल का नतीजा हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है। बाकी ऐसे हालात अल्लाह पैदा करता है, फसाद आता है, क्यों आता है, लियुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी, इसलिए कि अल्लाह मेहरबान है, नहीं समझे हो बात। अल्लाह पाक ने हालात पैदा कर दिए, मुश्किल आ गई, जिलजिले की सूरत आ गई, तूफ़ान की सूरत आ गई, हुक्मरानों का सख्त रवैया आ गया, महंगाइयाँ बढ़ गईं, ये हालात पैदा हो गए, क्यों, इसलिए कि अल्लाह मेहरबान है। बोलो अल्लाह क्या है, मेहरबान है। अल्लाह तुम्हें वापस लाना चाहता है, वापस लाना चाहता है कि तुम अल्लाह से दूर जा चुके हो, अल्लाह चाह रहा है तुम पलट के आ जाओ वापस अल्लाह के पास, क्योंकि अल्लाह मेहरबान है, अल्लाह मेहरबान है। जब अल्लाह मेहरबान है वो ये चाह रहा है कि अगर तुम अभी न पलटे, तुम आखिरत के अजाब में हमेशा हमेशा के लिए जलोगे, उस आखिरत के अजाब से बचाने के लिए दुनिया में कोई अजाब की शक्ल ले आता है। बात समझे नहीं समझे, बस इसकी मिसाल ऐसे ही समझ लो जिस तरह से एक चरवाहा बकरियां चरा रहा हो और बकरियां अगर उस चरवाहे से दूर निकल जाती हैं, दूर चली जाती हैं, तो वह चरवाहा कुत्तों को पीछे छोड़ता है और कुत्ते जाके बकरियों को भौंकते हैं, काटते हैं, बकरियां डर के वापस आ जाती हैं मालिक के पास, बस मालिक के पास वापस आ जाती हैं और मालिक इधर कुत्ते को भी इशारा कर देता है, वो भी किनारे में होकर बैठ जाता है। तो ये मालिक ने क्यों किया, बकरियों को अपने पास वापस लौटाने के लिए। इसी तरह से जब हम सब के सब अल्लाह के पास लौट कर आ जाएंगे तो अल्लाह हालात को बेहतर कर देगा, बस। वो जब तातारियों का यलगार थी उम्मत मुस्लिमा पर, तो उस वक्त एक तातारी ने एक आलिम से ये सवाल किया कि अगर तुम हक पर हो तो बताओ इस वक्त तुम क्यों पिट खा रहे हो, कूफा और बसरा और बुखारा और समरकंद और ये सारे सारे यूँ समझ लीजिए कि जो इल्म के बड़े बड़े किले थे, शहर थे, सब नेस्त नाबूद कर दिए थे, सब तबाह हो गए और कुतुब खाने इतने बड़े बड़े जला दिए कि दरियाओं का पानी जो है ना वो काला पड़ गया स्याहियों की वजह से, ऐसे हालात थे। और एक एक मजलिस में हजारों हजारों मुसलमानों के सरों को काट दिया जाता था और खोपड़ियों के मीनार बनाए जाते थे, ये हालात भी आए। तो उस तातारी ने एक मुसलमान से पूछा, आलिम से, कि फिर ऐसा क्यों है। तो उसने यही मिसाल जिक्र की कि जब बकरियां चरवाहे से दूर चली जाती हैं तो चरवाहा कुत्ते छोड़ता है, और तुम्हारी मिसाल कुत्तों की सी है और हमारी मिसाल बकरियों की सी है। अगर हम बकरियां अपने मालिक के पास वापस आ गई लौट कर, तो अल्लाह कुत्तों को खुद ही पीछे कर देगा, बस बात यह है कि हमारे रुजू की देर। लेकिन ये बात कैसे समझ में आ जाए हर इंसान को, हर आदमी कहता है मेरा क्या गुनाह है भाई, मेरा क्या कसूर है, मैं तो ठीक चल रहा हूँ। वही बात है, कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फ़रीहून, हर आदमी अपने किए पर खुश है। अल्लाहु अकबर। तो मैंने अर्ज़ किया कि इस दुनिया में मसाइब और परेशानियाँ क्यों आती हैं, अब देखो, लियुज़ीक़हुम, ताकि अल्लाह तबारक तआला, लियुज़ीक़हुम, ताकि अल्लाह पाक चखा दे, बाज़ल्लज़ी अमिलू, बाज़ वो आमाल, बाज़ उन आमाल की सज़ा है, लियुज़ीक़हुम जज़ा बाज़ल्लज़ी अमिलू, ताकि अल्लाह पाक चखा दे उनके बाज़ आमाल की सज़ा, क्यों, लअल्लहुम यरजिऊन। इल्लत क्या है इसकी, है हिकमत इज़ाक़ा, इज़ाक़ा चखाने की हिकमत क्या है, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि बाज आ जाएं, अल्लाह की तरफ रुजू कर लें, समझो भाई। तो इस रुकू में यूं समझे कि एक तो बात ये आ गई कि फसाद ये आमाल का नतीजा है, और दूसरी बात कि
غلبے پر فساد کا خاتمہ بالآخر ہو ہی جائے گا, اور اس پر آخر دلائل آ رہے ہیں. دیکھو قل سیرو فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبل, قرآن گزشتہ تاریخ کو بھی لے کے آتا ہے, کہا چلیے پھر یہ سیرو فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبل. آپ غرض سیر کیا ہونی چاہیے, دیکھو ان لوگوں کے انجام کیا ہوئے جو گزشتہ گزرے ہیں. کان اکثر مشرکین, ان میں سے اکثر انکاری تھے. آج ہم بھی سیر کرتے ہیں, کہاں جا رہے ہیں بھائی؟ پکنک کے لیے جا رہے ہیں. اب پکنک میں کیا ہوتا ہے جی, نماز نہیں, نہیں یہ پکنک کے لیے آئے ہیں, مسجد میں تھوڑی آئے ہم لوگ, سمجھے بھائی؟ تو غرض سیر کیا ہو, غرض سیر. قرآن کیا کہتا ہے, لنریہ من آیاتنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے آسمانوں کی سیر کرائی تھی. کیوں سیر کرائی تھی؟ لنریہ من آیاتنا, تاکہ ہم اپنی قدرت کی نشانیاں آپ کو دکھا. یہ سیر کی غرض ہونی چاہیے, اس سیر کی غرض کے لیے بچوں کو لے جاؤ دائم بھائی. اور جہاں جاتے ہو وہاں کسی فحاشی عریانی بے حیائی اور گناہ میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے, وہاں اللہ کی قدرت کو دیکھو. اور وہاں اس جگہ پر جو مراکز ہیں, دینی مراکز ہیں, ان مراکز کو دیکھو, بڑی مساجد ہیں ان کو دیکھو, علماء ہیں ان سے ملاقات کرو, سیاسی اعتبار سے اور اسی طرح سے جناب دنیا کے اندر اس جگہ جغرافیائی اعتبار سے کوئی مقام جگہ رکھتی ہے تو اس اعتبار سے بچوں کو معلومات دینی چاہیے. پتہ تو چلے کہ اس سیر سے کچھ بچوں نے سیکھا ہے. پھر واپس آ کے آپ بچوں سے پوچھو کہ بیٹا کیا سیکھا آپ نے اس سیر میں, اس سفر میں کیا سیکھا؟ بس آپ اتنا ہی پوچھتے ہیں فریش ہو گئے ہو, ٹھیک ہے چلو پڑھو, پھر پڑھائی پہ لگا دیا. وہ غرض کیا تھی؟ اتنا لمبا سفر, اتنا لمبا خرچ کیوں کیا آپ نے؟ یہ سب چیزیں نوٹ کرانے کی ہیں, لکھنے کی ہیں, یہ تربیت ہے اولاد ہے. اچھا جی, فاقم وجہ کا للدین القیم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ یومئذ یصدعون. فاقم وجہ کا للدین القیم, فرمایا فاقم وجہ کا, آپ متوجہ ہو جائیے اپنے آپ کو, اپنے آپ کو, یہ بات ہوئی پیچھے آ چکی, اللہ کی طرف ہیں, اللہ کے دین کی طرف. القیم جو منسوخ ہونے والا نہیں ہے, من قبل اس دن سے پہلے, ان یاتی یوم جو دن آئے گا, لا مرد له من اللہ, جس دن میں سے لٹانا واپس ہی نہیں ہو سکتی ہے. یومئذ یصدعون, اس دن سب کے سب گروہ میں بٹ جائیں گے, اے نیک اعمال والے الگ اور کافر الگ, منافق الگ. من کفر فعلیہ کفر, جس نے کفر کیا اس کی سزا بھگتے گا. ومن عمل صالحا, اور جس نے نیک عمل کیے, فلانفسہم یمہدون, تو جو لوگ نیک اعمال کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ اپنی ذات کے لیے سامان پیدا کر رہے ہیں. یمہدون, اپنی ذات کے لیے سامان پیدا کر رہے ہیں, آخرت کا سامان پیدا کر رہے ہیں, آخرت میں گود بنا رہے ہیں, مہد بنا رہے ہیں. شاباش. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضلہ, انجام یہ ہوگا کہ اللہ پاک بدلہ دے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے اچھے اعمال کیے. من فضلی, یہ من فضلی, من فضلی, بتاؤ, ایک رد ہے, ایک سوچ کا رد ہے. شاباش, جنت دے گا اللہ اپنے فضل سے دے گا, تمہارے عمل سے نہیں ہے. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضلی انہ لا یحب الکافرین, کافروں سے محبت نہیں کرتا, کافروں سے محبت نہیں کرتا. تو پھر تم کافروں کے ساتھ نہ چلو نہ بھائی, ان کی نقل و حرکت کو نہ اپناؤ. کافر فیل ہے. کیا ہے؟ فیل. پاس ہونے کے لیے فیل کی نقل کیوں کرتے ہو؟ نہیں سمجھے؟ پاس ہونے کے لیے فیل کی نقل کر کے آدمی پاس ہوگا؟ کیسے پاس ہوگا؟ امتحان لینے والا بتا رہا ہے کہ یہ فیل ہے, پھر بھی ہم کہہ رہے ہیں نہیں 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 اسی کی نقل کرنی ہے. پھر امتحان لینے والا بتا رہا ہے بیٹا یہ فیل ہے, اس کی نقل پر نہ چلو. محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اور ان کے رفقاء وہ ہیں پاس, ان کی نقل اپناؤ, ان کی نقل اپناؤ, پھر بھی ہم ادھر ہی دیکھتے. اللہ اکبر. ایسا ہی ہے جیسے کہ امتحان حال میں ایماندار کوئی ٹیچر بتا دے بیٹا اس کی نقل نہیں کرنا, اس کی نہیں کرنا, ٹھیک ہے, اس کو کچھ بھی نہیں آتا ہے, سارے سوال اس کے غلط ہیں. چلو, سب سوالوں کے جواب اس کے غلط ہیں. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ يُرْسِلَ الرِّيَاحَ, یہ ایک اور دلیل ہے غلبے کی. اللہ تبارک تعالیٰ کیسی ذات ہے, کیا قدرت اور کیا اس کے پاس اختیار اور اقتدار ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ, اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے, أَنْ يُرْسِلَ الرِّيَاحَ, ہواؤں کا چلانا, مُبَشِّرَاتٍ, خوشخبریاں لے کر آتی ہیں,
उसकी कुदरत में से क्या है, अन युरसिल रियाह मिन आयाती खबर मुकद्दम और अन युरसिल रियाह मुब्तदा मुअख्खर बतावील मसदर होकर, अन है ना, अन इसको मुफरत की तावील में लाता है। मुबशरातिन, ये हवाएं क्या होती हैं, मुबशरात। रीह और रियाह, रियाह जमा है और रीह इसका मुफरत है, लेकिन कुरान की इस्तिलाह में जहाँ रीह का लफ्ज़ आता है वो अजाब की हवा होती है और जहाँ रियाह का लफ्ज़ आता है वो रहमत की हवाएँ होती हैं। फ़ारसलना अलैहिम रीहन सरसरन, हैं हमने कौम आद पर सख्त तेज तुंद हवा को मुसल्लत किया, ठीक है जी। तो रीहुन फीहा अज़ाबुन अलीम, सूरह अहक़ाफ़ में वो रीह है कि अज़ाब अलीम है उसमें। तदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्र रब्बिहा, हर शय को जड़ से उखेड़ के फेंक दिया उसने। तो जब लफ्ज़ रीह आता है उससे मुराद क्या है, अजाब की हवा, और जब रियाह आता है जमा तो उससे मुराद क्या होता है, रहमत की हवाएं। वमिन आयाती अन युरसिल रियाह मुबशरातिन, और अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से एक ये भी है कि क्या क्या है, हवाओं का भेजना है खुशखबरियों के लिए। वलयुज़ीक़कुम, बारिश से पहले खुशखबरी आती है ना, हवा है, ठंडी ठंडी हवा चलती है। वलयुज़ीक़कुम मिर रहमतिही, और इसलिए वलयुज़ीक़कुम ताकि अल्लाह पाक तुम्हें चखाए, मिर रहमतिही अपनी रहमत में से। रहमत क्या है, बारिश, बारिश ये अल्लाह की रहमत है। वली तजरी अल फुल्कु भी अम्रिही, और ये इसलिए ताकि अल्लाह तबारक ताला ताकि तुम चलाओ, वली तजरी अल फुल्कु ताकि चलें किश्तियाँ भी अम्रिही, किससे, ये हवाएं जो चलती हैं ना, तो मुआफिक हवाएं चलती हैं तो कश्तियों को चलाती हैं, जहाज़ों को चलाती हैं। वली तब तगु बिन फजलिही, और ये कश्तियां जब चलती हैं तो इसका फ़ायदा क्या होता है, ले तब तगु बिन फजलिही ताकि तुम तलाश करो उसका फजल, यानी एक मुल्क से दूसरे मुल्क तुम सफ़र करते हो, बहरी बड़े बड़े जो है वो जहाज़ जाते हैं तुम्हारे सामान को मुंतकिल करते हैं, समझो भाई, ये सब क्या है, ये अल्लाह की निशानियाँ हैं। वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम शुक्र अदा करो। क्या सवाल ये है कि बारिश होने के बाद, बारिश से पहले हवा चली, नहीं शुक्र अदा हुआ, बारिश हुई, नहीं शुक्र अदा हुआ, छत पे जाके नहा लिए साहब, नहीं शुक्र अदा हुआ, बच्चों को भी ले गए वो भी नहा लिए, नहीं शुक्र अदा हुआ, क्या नहाने के बाद दो रकात नमाज शुक्राना ही पढ़ लेते हैं, अल्लाह तेरा शुक्र है, ये अल्लाह कह रहा है ना कि वलअल्लकुम तशकुरून, ये सब कुछ इसलिए दिया ताकि तुम क्या करो, शुक्र अदा करो। और इतनी बड़ी तिजारत, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में तुम मुंतकिल करते हो अपना माल, एक शहर से दूसरे शहर में मुंतकिल होता है, तो इसका मतलब क्या है, ताकि तुम शुक्र अदा करो। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिका रुसुलन इला क़ौमिहिम फ़जाऊहुम बिलबय्यिनाति फ़ंतक़मना मिनल्लज़ीना अजरमू। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिका, और तहक़ीक़ हमने भेजा है आपसे पहले भी रुसुलन, ये प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तसल्ली है, कभी कभी बीच में रसूलुल्लाह को तसल्ली आती है, आप गम न करें, आपको ये जुटला रहे हैं, गम न करें। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिका रुसुलन, और तहक़ीक़ आपसे पहले हमने भेजा है रसूलों को, इला क़ौमिहिम उनके कौमों की तरफ, फ़जाऊहुम बिलबय्यिनात, और वो रसूल आए उनके पास, क्या चीज़ लेके आए, दलाइल और मौजज़ात लेकर आए। बिलबय्यिनात, बय्यिनात से मुराद अहकाम भी है, मौजज़ात भी है। तो यहाँ एक बात और महफूज महजूफ है, फ़जाऊहुम बिलबय्यिनात अद्दालत अला सदाकतिहिम, वो बय्यिनात आए जो दलालत कर रहे थे अम्बिया अलैहिस्सलाम की सदाकत पर, तो फिर क्या हुआ, फ़कज़्ज़बूहुम, उन लोगों ने अम्बिया को जुटला दिया, उन लोगों ने अम्बिया को जुटला दिया। तो फिर नतीजा क्या हुआ, समरा क्या हुआ, अब उस तकजीब का समरा है, फन तकमना मिनल्लदीन अजरमू, फिर हमने इंतकाम लिया उन लोगों से जिन्होंने क्या किया, बोलो, जुर्म किया। तो पता चला हमने इंतकाम की लिया किससे, मुजरमों से, तो जो जुर्म करने वाले नहीं थे उनको हमने बचा लिया, नहीं समझे, फन तकमना मिनल्लदीन अजरमू, जिन्होंने जुर्म किया उनसे हमने बदला लिया, और जिन्होंने जुर्म नहीं किया जो नेकोकार रहे उनको हमने क्या कर लिया, बचा लिया, जैसे कि तज़किरा जा बजा आता है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, वकान हक्कन अलैना नसरुल मुमिनीन, वकानल हक्क अलैना, वकान हक्कन अलैना नसरुल मुमिनीन, और हमारे जिम्मे है क्या चीज़, ईमान वालों की। ये दो दो तरह की यहाँ तराकीब हैं, इन इस लफ्ज़ को दो तरह से समझ सकते हैं, वकानल इंतकाम हक्कन,
और इंतकाम था हक, यानी जो हमने इंतकाम लिया ये बरहक लिया। काना के अंदर ज़मीर है, वो इंतकाम मस्दर की तरफ जाएगी, तो मतलब ये हो जाएगा वकानल इंतकाम हक्कन, हक्कन खबर बन जाएगा काना के लिए, ये अलग जुमला हो जाएगा। वो इंतकाम जो हमने लिया वो क्या था बोलो? बरहक था, जुल्म पर मबनी नहीं था। अगला नया जुमला, अलैना नसरुल मुमिनीन, हमारे जिम्मे है ईमान वालों की मदद करना, ईमान वालों को गालिब करना। गलबे की बात आ गई ना, ईमान वालों को गालिब करना हमारी जिम्मेदारी है। काना अलैना नसरुल मुमिनीन अलल काफिरीन, हमारे जिम्मे है मुसलमानों की मदद करना, गालिब करना काफरों के मुकाबले में। और एक ये है तरकीब के वकाना नसरुल मुमिनीन अलैना हक्कन, तो नसरुल मुमिनीन काना का इसम बन जाएगा और हक्कन खबर है इसकी, तो मतलब ये हो जाएगा कि वकाना नसरुल मुमिनीन हक्कन, ईमान वालों की मदद करना हमारे जिम्मे है। अब ये जो जिम्मे की बात मैं कह रहा हूँ ना, इसका तर्जमा भी अहल सुन्नत अल जमात के नज़दीक इसका तर्जमा मुराद ये है कि अल्लाह तबारक ताला ने इंसान को या ईमान वालों को ही हमेशा मदद करनी ही करनी है, उसको आला से ताबीर किया जाता है। वरना आला आता है वजूब के लिए कि अल्लाह के ज़िम्मे वाजिब है ईमान वालों की मदद करना, तो वाजिब वो चीज़ होती है कि जो कोई दूसरा किसी पर लाजिम और वाजिब कर रहा होता है, और अगर वो आदमी उस वजूब में कोताही करता है तो उससे पूछा जाएगा, जबकि अल्लाह पर कोई शय वाजिब नहीं है। ये मुअतज़िला का नज़रिया है कि अल्लाह पर ये वाजिब है कि ईमान वालों की मदद करे, नहीं वाजिब नहीं। अब हम कहेंगे वकान हक़ अलैना तफज़ुलन, अल्लाह का फजल है, फजल है, अल्लाह फजल की वजह से कर रहा है। अगर सारे के सारे इंसानों को अल्लाह जहन्नम में डाल दे तो तब भी अल्लाह का इंसाफ है, हक। अल्लाह अल्लज़ी युरसिलु रियाहा वतुसीरु सहाबन फयबसुतुहु फिस्समाई कैफा यशा, एक और दलील गलबे की, अल्लाह वो ज़ात है युरसिलु रियाह, जो हवाओं को चलाता है, फतुसीरु सहाबन, और वो हवाएं क्या करती हैं, तुसीरु उठाती हैं, किसको उठाती हैं, बादल को हैं, वो हवाएं बादल को उठाती हैं, बुखारात समंदरों से उठते हैं ना, और वो बादलों की शक्ल इख्तियार करते हैं। फयबसुतुहु फिस्समा, अल्लाह उसको उसको फैला देता है, यबसुतुहु उस बादल को अल्लाह पाक फैला देता है, फिस्समा कहाँ पर, फिजा के अंदर, कई फयशा जैसे चाहेगा, जहाँ चाहेगा उसको फैलाएगा, वयजअलुहु किसफन, और अल्लाह उसको बना देता है किसफन तह बतह, किसको, बादल को तह बतह, बड़े बड़े बादल तह बतह, जहाज बीच से गुजर जाता है, ऐसा लगता है जैसे पहाड़ों के बीच से गुजर रहा है, ये क्या है, तहबत है। फतर अलवदका यखरुजु मिन खिलाली, और तू देखेगा अलवदका किसको, वदख बारिश, वदख किसको कहते हैं, बारिश को। लेकिन ये बारिश वदख उस वक्त कहलाती है जब ये बादल से जुदा होती है, तो इसको वदख कहते, ठीक है, इसको वदख कहते हैं, और जब ये बीच में फिजा में होती है तो इसको सबल कहते हैं, सीन बा लाम सबल, और जब ये ज़मीन पर पड़ती है तो फिर उसको मतर कहते हैं, समझे भाई, ये अरबी ज़बान का एजाज है ना। तो ये तीन नाम इसके अलग अलग हैं, वक्त सबल मतर, तो मतर इसको उस वक्त कहते हैं जब ये ज़मीन पर पड़ती है। अरे बात समझे भाई, हाँ, तो फतरल वदका यखरुजु मिन खिलाली, तू देख रहा होता है बादलों के बीच से पानी के कतरात निकल रहे होते हैं, यखरुजु मिन खिलाली निकल रहे होते हैं, वो मिन खिलाली उसके दरमियान से, फ़ैदा अस्वाब बिही मन यशा, हाय हाय क्या ही खूब अल्लाह की कुदरत है, क्या ही खूब अल्लाह की कुदरत, फ़ैदा अस्वाब, जब अल्लाह पाक वो पहुँचा देता है इस बादल को, मन यशा जिस पर चाहता है, मिन इबादी अपने बंदों में से, इदा हुम यस्तबशिरून, तो ये क्या होते हैं, खुश होते हैं, सारे खुश होते हैं, आज बारिश हुई है, आज बारिश हुई है, समझे, सारा जनाब बादल उठा यहाँ से कराची के समंदर से, निकलते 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 छा गया, हम खुश हो गए, आज बारिश हो गई, आगे चलो, महकमे मौसमात वाले ने दिखा के बता दिया कि आइंदा 24 घंटे में इम्कान है, अगले 24 घंटे में वो नवाबशाह जाके बरस रहा है, तो ये तो अल्लाह का निज़ाम है, जहाँ अल्लाह उसको बरसाए, हम देखते ही देखते रह गए,
समझे भाई। وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلِ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ وَإِنْ إِنْ مُخَفَّفَ مِنَ الْمُسَقَّلَ ہے، ان شرطیاں نہیں ہے، بے شک کا ترجمہ اس کا کرتے ہیں، تحقیق یہ ہے وَإِنَّهُ إِنَّهُ ضمیر اس کی محذوف ہوتی ہے، وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلِ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ اور بے شک ایسی بات ہے، كَانُوا یہ لوگ تھے، مِنْ قَبْلِ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ اس بارش کے نازل ہونے سے پہلے پہلے، مِنْ قَبْلِهِ اے مِنْ قَبْلِ هَذَا الْوَقْتِ جو ابھی وقت میں بارش نہ، پہلے والے قبل سے مراد من قبل ان ينزل علیہم ان کی طرف بارش اترنے سے پہلے پہلے، من قبل ہی اس وقت سے پہلے، لمبلسین مایوس تھے، یہ لام جو اس پر لگا ہے نا یہ بتا رہا ہے کہ پیچھے ان مخففہ من المثقلہ ہے، اس لیے کہ ان پر اس کی خبر پر لام آتا ہے۔ لہذا فانظر الی آثار رحمت اللہ، آپ دیکھیے اپنے رب کی رحمت، اللہ کی رحمت کو، کیف یحیی الارض بعد موتها، کیسے بنجر زمین کو اس بارش کے ذریعے سے کیا کرتا ہے، زندہ کرتا ہے، جو بنجر زمین کو زندہ کرتا ہے، ان ذالک لمحیی الموتا، وہ کیا کرے گا، مردوں کو بھی زندہ کرے گا، وہو علی کل شیء قدیر، اور مردوں کی کیا تخصیص، ہر شے پر قادر ہے، ہر شے پر قادر ہے، بے جان کو جاندار بنا لے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ وَلِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا لَضَلُّوا، اب وہی آ گیا نا، ریح کس کے لیے آیا تھا، عذاب کے لیے، دیکھو وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا، اور اگر تیز و تند ہوا دیکھ لیتے ہیں، ریحًا طوفان ہوا کا دیکھتے ہیں، فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا، اور جناب فَرَأَوْهُ، تو پھر یہ فَرَأَوْهُ یہ سب انسان دیکھتے ہیں، ہو سے ضمیر راجے ہے، اس بارش کا جو ثمرہ ہے کھیتی نا، کھیتی کی طرف، فَرَأَوْهُ الزرع، اس کھیتی کو جب یہ دیکھتے ہیں، مصفرن زرد پڑ جاتی ہے، لضلوا من بعده یکفرون، تو اب اس کے بعد کیا ہو جاتے ہیں، کفر کرنے لگ جاتے ہیں، سمجھے بھائی، ہاں وہ بارش تو نہیں ہوئی، آندھی آئی اور اس آندھی نے کیا کر دیا، سب کچھ تباہ کر دیا، موسم بہار جب کھلتا ہے نا تو سبزہ اگتا ہے، اور جہاں پھلدار درخت ہوتے ہیں ساتھ پھول لگتے ہیں، اور ان پھولوں سے پھر خوبصورت خوبصورت جو ہے وہ پھل اللہ نکالتا ہے، اچانک ایک دن پھول لگے ہوئے ہوتے ہیں، آندھی آ جاتی ہے، سارے پھول جڑ جاتے ہیں، سارے پھول جڑ جاتے ہیں، دو چار دن پہلے ان پھولوں کو دیکھ کر خوشی ہو رہی تھی کہ بڑا پھل ہے اس سال، بڑا وافر پھل ہے، اچانک جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، آندھی آتی ہے، سب پھول جھڑ جاتے ہیں زمین پر، سب ختم، آپ کچھ نہیں لگے گا، اس لیے کہ موسم وہی ہوتا ہے پھل کا، اب اگلے سال تک کا انتظار کرو۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے پھولوں کے بعد اگلا مرحلہ جو آتا ہے، چھوٹے چھوٹے پھل لگتے ہیں، ابھی پکے نہیں ہوتے، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے پھر اولے برستے ہیں، اتنے شدید اولے برستے ہیں کہ وہ سارا کا سارا جھڑ جاتا ہے، ایسا جیسا کہ کسی نے اس کو جھاڑ دیا ہے نیچے، چھوٹے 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 سارے پھل نیچے گر جاتے ہیں، کرو تم کیا کرو گے، سمجھے بھائی۔ اللہ اکبر، کیا ٹائم ہو گیا بھائی، 35 ہو گیا، اوہو پورا کر لیتے ہیں۔ فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ إِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ، اے نبی آپ نہیں سنا سکتے، فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ، اور نہیں سنا سکتے بہرے کو، الدعاء پکار کو، مراد اس سے کافر لوگ مردوں کی طرح ہیں اور بہروں کی طرح ہیں، اِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ جب وہ پیٹھ پھیر کر بھی جا رہے ہوں، وما انت بهاد العمی، اور نہیں آپ ہدایت دے سکتے کس کو، اندھے کو، عن ضلالتہم اس کی گمراہی سے۔ آج ادھر میری طرف دیکھو، تین صلاحیتیں اللہ نے انسان کے اندر رکھی ہیں نا، دیکھنے کی صلاحیت، سننے کی صلاحیت، اور بولو، چلو دیکھنا، سننا، بولنا، ٹھیک ہے۔ ایک آدمی راستہ بھول گیا، راستہ بھول گیا، تو راستہ بھول گیا تو وہ دیکھنے سے محروم ہے، بینائی تو اس کی ہے نہیں کہ کوئی اس کو اشارہ کر کے بتائے ادھر آ جاؤ ادھر آ جاؤ، نہیں ہو سکے گا۔ نمبر دو، سننے سے بھی محروم ہے کہ آواز اس کو آ جائے، نہ وہ اشارہ دیکھ سکتا ہے نہ وہ آواز سن سکتا ہے۔ نمبر تین، گونگا بھی ہے، نہ وہ کسی سے پوچھ سکتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں سمن بکمن عمیون فہم لا یرجو، سمجھے بھائی۔ تو یہ مثال ہے کافروں کی کہ نہ پوچھ سکتے ہیں اور نہ سن سکتے ہیں
और मैं क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। बयाबान में एक आदमी जा रहा है, बयाबान में जा रहा है भी बेचारा गूंगा, पूछ तो सकता नहीं है, है भी बेचारा अंधा, देख तो सकता नहीं है, है भी बेचारा क्या कान से बहरा, सुन तो सकता नहीं। एक आदमी घड़े की तरफ जा रहा है और आगे घड़ा आ गया है, आप दूर से उसको आवाज दें वो तो अंधा है, नहीं समझे, और आप खूब इशारा करें वो क्या है, नाबीना है, समझे भाई, कुछ भी नहीं है, तो उसने तो घड़े में गिरना ही गिरना है। यही मिसाल है यहाँ पर। इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना फहुम मुस्लिमून, फरमा इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना, सुनते हैं बेशक आप सुना सकेंगे उस शख्स को जो हमारी आयतों पर ईमान रखता है, फहुम मुस्लिमून, और हमारे अहकाम को मानता है। अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफ़िन, ये एक और दलील आई है गलबे की, अल्लाह गालिब करने वाली ज़ात है, तुम्हें गम नहीं करो, कैसे, तो इसमें एक तो गलबे की दलील और आखरत के अहवाल और मोहर जब्बारियत, तीन चीज़ें इस रुकू में हैं, गलबे की दलील, आखरत के अहवाल, मोहर जब्बारियत। अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम, अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हें पैदा किया, मिन ज़ौफ़िन, कमज़ोरी की हालत से, एक नुतफ़े से पैदा किया और वो कमज़ोर था, सुम्मा जाला मिन बाद ज़ौफ़िन कुव्वतन, फिर उस ज़ौफ़ के बाद अल्लाह ने कुव्वत अता फरमाई, बचपना ज़ौफ़ था और उस ज़ौफ़ के बाद अल्लाह ने कुव्वत अता फरमाई, शबाब, जवानी, सुम्मा जाला मिन बाद कुव्वतन, और फिर इस जवानी के बाद, कुव्वत के बाद अल्लाह बना देता है ज़ौफ़न व शैबा, कमज़ोर कर देता है, व शैबा, और बुढ़ापा, शैबा, बुढ़ापा। तो जो अल्लाह एक हालत से दूसरी हालत पर बदलता है ना, आज अगर काफिरों को गलबा हासिल है तो तुम अल्लाह की तरफ रजू करो और वो गलबे के उसूल अपनाओ। अल्लाह कादिर है जो इस ताकतवर जवान को बुढ़ापे की तरफ लेके जाता है, वो अल्लाह इन काफिरों को मगलूब करेगा और तुम्हें गालिब करेगा। यखलुक मा यशा, जो चाहता है वो पैदा करता है, वहुवल अलीमुल कदीर, और जानने वाला और कुदरत रखने वाला, वयौम तक़ूमुस सा, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, युक़सिमुल मुजरिमून, काफिर कस्में खाएंगे, क्या कस्में खाएंगे, मा लबिसु गैरा सा, उनसे पूछा जाएगा बताओ भाई दुनिया में कितने मज़े उड़ाए तुम लोगों ने, ओ माल में तुम खूब मस्तियाँ मचाते थे, बताओ कितने मज़े उड़ाए, वो कहेंगे अल्लाह की कसम नहीं रहे दुनिया में, ठहरे ही नहीं हैं, कअन्नहुम, क्या कहेंगे, लम यलबसू इल्ला आशियतन अव दुहाहा, कहेंगे बस एक सुबह रहे थे या एक शाम रहे थे, 70 साल नहीं गुजारे, बस एक सुबह या एक शाम हम दुनिया में रहे। तो मतलब ये हुआ कि आखिरत के मुकाबले में ये दुनिया की ज़िंदगी एक सुबह है या एक शाम है बस, समझे भाई। तो सुबह एक आदमी मशक्क़त में हो ना तो कहेगा चलो कोई बात नहीं, शाम तो सहूलत मिल जाएगी ना, शाम को मशक्क़त में है चलो कोई बात नहीं, सुबह तो सहूलत मिल जाएगी ना। तो इस दुनिया के अंदर तुम्हें इस तरह से मशक्क़त को बर्दाश्त कर लेना चाहिए, आखरत को नहीं गंवाना चाहिए इसके मुकाबले में। कदाली का कानू यू फकून, जिस तरह से क़्यामत के दिन ये झूठी कस्में खाएंगे, इसी तरह से आज दुनिया में भी हक से भूले हुए हैं। वक़ाल अल्लज़ीन ऊतुल इल्म वल ईमान, और कहेंगे उन लोगों से, वो लोग जिनको इल्म दिया गया शरीयत का और ईमान जिनको दिया गया, क्या कहेंगे, लक़द लबिस्तुम फ़ी किताबिल्लाहि ला यौमल बास, अरे ज़ालिमो तुम यहाँ रहे हो दुनिया के अंदर, लक़द लबिस्तुम फ़ी किताबिल्लाहि, अल्लाह के इल्म के मुताबिक तुम रहे हो, ला यौमल बास, यौमल बास तक। अब इससे मुराद या तो ये भी है कि बरज़खी ज़िंदगी है कि मरने के बाद से लेकर क़्यामत तक उनसे पूछा जाएगा कितने वक्त तक गुजारा तुमने कब्रों के अंदर, यानी आखिरत की हौलनाकी जब देखेंगे ना तो कब्र की तवील ज़िंदगी सारी भूल जाएगी। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने का जो आदमी मरा हुआ होगा उससे पूछा जाएगा तुम बताओ तुम कब्र में कितने ठहरे हो, क़्यामत तो हज़ारों साल के बाद कायम हुई है, वो कहेगा नहीं बस थोड़े से कोई एक सुबह शाम रहे, इसलिए कि आखिरत का अज़ाब ऐसा है कि उसको देख कर बरज़खी ज़िंदगी भी सारी भूल जाएगी। कहाँ जाएगा, फ़हादा यौमुल बास, ये क़्यामत का दिन है, वलाकिन्नकुम कुन्तुम ला तअलमून, तुम नहीं जानते थे, फलौ फयौम इदिन ला यन्फ़ुल्लज़ीना ग़लमू, उस दिन नहीं फ़ायदा देगी, अल्लज़ीना ग़लमू, जिन लोगों ने ज़ुल्म किया, माज़िरतुहुम, उनकी माज़रत उनको फ़ायदा नहीं देगी। हैं माज़रत फ़ाइल है यन्फ़ाउ के लिए, अगरचे मुअन्नस है और यन्फ़ाउ मुज़क्कर आया है, लेकिन जो जब फ़ेल और फ़ाइल में फ़ासला आ जाता है तो फिर तज़कीर तानीश दोनों जायज़ भी हो जाती हैं, और साथ ये भी कि जब फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी होता है तो भी मुज़क्कर भी आता है मुअन्नस, तलाश शम्स व तलाअत शम्स। अच्छा, वला हम युस्तअतबून, और ना ही इनकी तौबा कबूल की जाएगी, वलक़द ज़रबना लिन्नासि, और यकीनन वलक़द ज़रबना लिन्नासि,
अब आखिरी कलाम आ गया, सूरत का खुलासा आ गया। वलाकद ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआन, ज़रबना का माना पीछे बता चुका हूँ, और हमने मिसालें बयान की हैं इस कुरान के अंदर, मिन कुल्ली मसल, हर तरह की मिसालें, ताकि लोग नसीहत हासिल करें। वलम जेतम बि आयतिन, हैं अब ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी है कि नबी बात यह है मिसालों की, बात यह है निशानियों की, बात यह है आयात की, कितनी निशानियाँ भी समझा दी, कितने दलाइल भी दे दिए, कितने मौजज़ात भी दे दिए, आप ये कह रहे हैं कि वो मौजज़ा आप मुझे दे दें जो ये मांग रहे हैं। ए नबी, वला इन जेतहुम, अगर आप लेकर आ जाते हैं बे आयतिन, हैं ऐसी आयत, आयत से मुराद निशानी मौजज़ा, अगर आप मौजज़ा ले आते हैं, मतलूबतिन, जो काफरों की तरफ से मतलूबा मौजज़ा है वो ले आते हैं, तो फिर क्या होगा? ऐसा नहीं है कि ईमान लाएंगे, लयकूलन्नल्लज़ीना कफरू, काफिर फिर भी कहेंगे, ज़रूर व ज़रूर ये कहेंगे तुम लोगों से, ईमान वालों से, इन अंतुम इल्ला मुबतिलून, फिर भी कहेंगे नहीं तुम ही बातिल पर हो। ऐसा नहीं कि वो ईमान ले आएंगे, इसलिए कि जिसके मिजाज के अंदर हट धर्मी हो ना, वो फिर नहीं मानता, वो कहीं ना कहीं से कीड़ा निकाल लेता है। अरे बात समझे भाई। كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون, तो ये पता ये चला कि ये जो कह रहे हैं ईमान वालों को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप बातिल पर हैं, ये इसलिए नहीं हुआ, ये क्यों हुआ? इसलिए कि इनके तकजीब की वजह से अल्लाह ने मोहर लगा दी है इनके दिलों पर। كذلك يطبع الله, इस तकजीब के सबब, जिस तरह से आपने इनके अहवाल सुने हैं, इसी तरह से अल्लाह मोहर लगाता है على قلوب الذين, उन लोगों के दिलों पर, الذين لا يعلمون, जो नहीं जानते दलाइल को, नहीं समझते बयिनात को, नहीं समझते। लिहाजा अब क्या करना है? फसबिर इन वअदल्लाहि हक, ऐ नबी आप सब्र कीजिए, बेशक अल्लाह का वादा आने वाला है। क्या अल्लाह का वादा? इनको मगलूब करने का और आपको गालिब करने का वादा आने वाला है। अरे बात समझ भाई। हाँ, बिनुसरत का अला अदाए का व इजहार दीन का आला दीन कुल्ली, ये वादा आने वाला है, बिनुसरत का आला अदाए का, कि आपकी नुसरत होगी, आपकी मदद होगी आपके दुश्मनों के खिलाफ, वह इजहार दीन का, और इसी तरह से आपका दीन गालिब आएगा, आला दीन कुल्ली तमाम अदियान पर, ये अल्लाह का वादा पर हक है, ये वादे से ये मुराद है। वला यस्तखिफन्नकल लदीन ला यूकिनून, बस ख्याल कीजिएगा आपका हौसला न तोड़े वो लोग जो ये यकीन नहीं रखते। वला यस्तखिफन्नका, आपको हल्का न कर दें, आपके हौसले पस्त न कर दें वो लोग जो इसका यकीन नहीं रखते। तो पता ये चला कि कोई शख्स दीन का काम कर रहा हो ना, तो उसके हौसले पस्त नहीं करने चाहिए, नहीं भाई मुश्किल हो जाएगी, ये ना करो, यूँ हो जाएगा, ये हो जाएगा। भाई अगर वो दुरुस्त काम कर रहा है, हक पर चल रहा है, तो उसका साथ दो, उसकी हिमायत करो, इस पर तुम्हें अजर मिलेगा। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من قوم الكافرين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا بما نسينا وعلمنا بما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ادب الباس رب الناس اشف انت شافي لا شفاء الا شفاء الله يغادر سقما اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا اے اللہ ہماری اس مجلس کو ہمارے والدین کی بخشش کا ذریعہ بنا اے اللہ ان کی درجات کی بلندی کا ذریعہ بنا ہم سب کے اعزاء اقربا کی بخشش اور مغفرت کا ذریعہ بنا اے اللہ اس قرآن کا نور ہمارے سینوں میں پیدا فرما ذوق اور شوق ہمیں عطا فرما سیکھنے سمجھنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ہماری اس مجلس کو قبول فرما وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم